start. Okay, so good afternoon, everyone. So we're starting this chapter called alkyl and aryl halides. And today I'll be just covering the basics of this chapter, or maybe I would say certain concepts which are prerequisite to this topic. So it would be like, let's keep it like prerequisite to alkyl and aryl halides, right? So what all we'll be covering in this prerequisite, some concept of the chapter called chemical kinetics, which you have already studied by now, right? And some concept of organic chemistry, or I would say general organic chemistry, which will be used here in this chapter. Right, so let's begin with the chemical kinetics thing, because we have already studied that and we can connect quickly to it. And obviously we have studied this one as well in our 11th class. We will be taking up a couple of concepts you may not have covered, but yes, I'll be trying to cover all of them. If you have covered some, so I'll just quickly run through them. Those of you who have not covered, I will put some more info and more emphasis on that, right? Okay, so just, okay, sorry for that interruption. Can we quickly fix this, because it'll be otherwise troubling for next 1 hour. Settled? So forget what just happened in last 5 minutes. Okay, assume that video never happened. Okay, so now on the chemical kinetics front, the one thing which I would like to cover here is the rate determining step concept, right? I'm sure you guys know it, but it's just like quickly I won't cover that, why that is important. So we know that RDS is rate determining step, and the slowest step is your rate determining step. Great. Okay, and why is that so? Anyone, any clue? Why slowest step is the rate determining step? Do we understand what rate determining step means? Nahi. Okay, I'll just quickly tell you. So if I talk about the type of reactions on the basis of their mechanism, so we can classify them into two parts. One is called elementary reactions. And another are called complex reactions. In further simpler words, these are nothing but single step reactions. And these are multi-step reactions. Right. So what do we exactly mean by single step and multi-step is that, for example, agar main keh raha hu ki mere paas ek reaction ye ho rahi hai, N2 plus H2 forming ammonia, right? Now, so it means that what this reaction depicts is that one molecule of nitrogen is reacting with three molecules of hydrogen and forming two molecules of ammonia. Now the question is, ki kya ye sab kuch ek hi step mein ho raha hai? Is it happening at just one go, that one molecule of N2 is colliding or howsoever reacting with three molecules of H2 to form two molecules of ammonia, या फिर ये multiple steps में हो रहा है कि भाई पहले शायद से, मुझे नहीं पता क्या what is truth, but हो सकता है कि N2 पहले टूट के N atoms बना रहा हो, H2 के hydrogen के atom बन रहे हो और फिर ये combine करके ammonia बना रहे हो, है ना? अगर ऐसा हो रहा होगा तो it will be a multi-step reaction, और अगर ये जैसे लिखा exactly वैसे हो जाएगा तो ये single step होगी, ठीक है? अब ये कैसे पता चलता है कि हाँ ये सिंगल स्टेप है कि मल्टी स्टेप है? हम ये पता करते हैं बाय अंडरस्टैंडिंग थ्रू मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन.
मैकेनिज्म कैसे पता करते हैं, वो बहुत सारे एक्सपेरिमेंटल तरीके हैं जिससे वी कैन आइडेंटिफाई व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन, एंड बेस्ड ऑन द मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन वी प्रूव दैट वेदर दिस रिएक्शन इज एलिमेंट्री और कॉम्प्लेक्स. अब केमिकल काइनेटिक्स में आपने पढ़ा होगा एक लॉ ऑफ मास एक्शन होता है. लॉ ऑफ मास एक्शन क्या बोलता है कि अगर कोई भी आपके पास केमिकल रिएक्शन है तो उस रिएक्शन का रेट प्रोपोर्शनल होगा या डिपेंडेंट होगा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट रेज टू द पावर देयर रिस्पेक्टिव स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट इन द बैलेंस रिएक्शन. ये लॉ ऑफ मास एक्शन है. फिर हम बाद में कहते हैं कि ना रेट लॉ, हम कहते हैं नहीं नहीं ये हमेशा ट्रू नहीं होता, कभी होता है कभी नहीं होता. ठीक है, तो हमने कहा कि यहाँ पे ना ये नंबर नहीं आएंगे, यहाँ पे कुछ अल्फा बीटा ए बी एक्स वाई कुछ भी मान लो कुछ नंबर होंगे जो कि नेगेटिव भी हो सकते हैं, फ्रैक्शन भी हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकते हैं, एंड दीज नंबर्स आर कॉल्ड ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. ठीक है, इस चीज को हम बेसिकली रेट लॉ बोल देते हैं. रेट लॉ इज नथिंग बट लॉ ऑफ मास एक्शन का थोड़ा इंप्रूव फॉर्म. वो ये कहता है कि रेट लॉ बिकम्स, रेट लॉ सेज दैट कि किसी भी रिएक्शन की स्पीड कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड करती है, और उसमें जो कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर पावर आती है, लेट देम बी ए एंड बी, ये जो भी पावर आती है दीज आर सम नंबर्स जो कि एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन होते हैं. ठीक है, और इनको हम ऑर्डर बोलते हैं. तो ए इज ऑर्डर विद रिस्पेक्ट टू नाइट्रोजन, बी इज ऑर्डर विद रिस्पेक्ट टू हाइड्रोजन, एंड ए प्लस बी इज ओवरऑल ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. ठीक है, सिंपल. नाउ अब ये चीज यहां पे आपको समझ में आ जाएगी कि ऐसा क्यों होता है कि कभी सेम होते हैं कभी डिफरेंट होते हैं. तो अगर मेरे पास एक रिएक्शन है ये, ठीक है, कैपिटल ए कैपिटल बी और कैपिटल सी आर रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट, स्मॉल ए स्मॉल बी एंड स्मॉल सी आर स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो नंबर से बैलेंस कर रहे हैं रिएक्शन को. तो अगर ये रिएक्शन बैलेंस्ड है और ये रिएक्शन सिंगल स्टेप रिएक्शन है तो रेट लॉ और लॉ ऑफ मास एक्शन एक ही चीज हो जाएगी, यानी कि लॉ ऑफ मास एक्शन यहां पे एक तरीके से वैलिड होगा. तो इस रिएक्शन का रेट होगा रेट कॉन्स्टेंट इनटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए की पावर स्मॉल ए बी की पावर स्मॉल बी, यानी कि ऑर्डर जो हम कह रहे हैं वो वही आएंगे जो स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट है. सो योर ऑर्डर विल बिकम इक्वल टू स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट, मतलब विद रिस्पेक्ट टू ए और विद रिस्पेक्ट टू बी फॉर एग्जाम्पल, and overall order would be a plus b and so on. So you can perhaps write that a plus b is overall order of reaction. ठीक है, तो कोई ambiguity नहीं कि यार ये number change कर रहा है नहीं कर रहा. अब अगर एक दूसरा केस है जहां पे मैं कह रहा हूं कि यार ये मेरे पास एक रिएक्शन है पर ये सिंगल स्टेप नहीं है, ये मल्टीपल स्टेप्स में होती है. तो लेट्स सपोज स्टेप वन में क्या हो रहा है कि a और b आपस में रिएक्ट करके डी बनाते हैं जो कोई एक रैंडम कंपाउंड है, और बी और डी मिलके फिर सी बनाते हैं. ठीक है, ये स्टेप वन, ये स्टेप टू, इनकी कुछ बैलेंसिंग कर देते हैं, पी क्यू आर ये नंबर है, ये कुछ एस टी यू नंबर है, ऑब्वियसली कोई नंबर एक अच्छा सेम भी हो सकता है. तो अब इसमें पहली बात तो डी क्या है, इंटरमीडिएट, राइट? तो ये टर्मोलॉजी हमें पता है. तो इंटरमीडिएट क्या होता है, हाँ सही है. तो बेसिकली इंटरमीडिएट इज अ कंपाउंड विच मे बी फुली स्टेबल और पार्शली स्टेबल, बट इट फॉर्म्स समवेयर इन बिटवीन द रिएक्शन एंड गेट्स यूजली यूटिलाइज्ड इन फॉर द स्टेप्स, राइट? जैसे कार्बोकैटाइन इज एन इंटरमीडिएट, कि रिएक्शन में कार्बोकैटाइन बना और फिर वो पहले स्टेप में बना फिर अगले स्टेप में रिएक्ट कर गया. ठीक है, कार्बेनाइन, कार्बोकैटाइन, कार्बन फ्री रेडिकल, कार्बीन, ऑल दीज आर इंटरमीडिएट्स, राइट? तो ये सब ये क्लियर है हमें. ठीक है, अब मैं कह रहा हूं कि यार ये रिएक्शन मेरा, इस रिएक्शन में ये स्टेप स्लो है और ये स्टेप फास्ट है. तो हमने कहा कि यार ये स्लो है तो ये आरडीएस होगा. ठीक है, और अच्छा बिफोर वी मूव टू दिस आरडीएस थिंग, तो एक और चीज मैं बताता हूं. जब हम एक मल्टी स्टेप रिएक्शन को या कॉम्प्लेक्स रिएक्शन का मैकेनिज्म लिखते हैं, यानी कि उसके सारे स्टेप्स को डिफाइन करते हैं, तो ये हर स्टेप अपने आप में एक सिंगल स्टेप है. मतलब ऐसा नहीं है कि आपने ये जो सिंगल स्टेप आपने बनाया आप इसको भी आप फर्दर और इसके स्टेप्स होंगे. मतलब ये जो लिखा हुआ है ये एज इट इज ऐसे ही हो रहा है प्रैक्टिकली, और फिर ये अगला स्टेप फिर ऐसे ही हो रहा है, क्योंकि इसका तो पर्पज ही यही था ना कि आप एक्चुअली जितने भी इंडिविजुअल स्टेप्स होते हैं आप उनको निकालना चाहते हो. तो विच मीन्स दीज सिंगल स्टेप्स आर नथिंग बट एलिमेंट्री रिएक्शन बाय नेचर. ठीक है, तो यानी कि लॉ ऑफ मास एक्शन इस पर लग सकता है, इस पर लग सकता है, पर इस पर नहीं लग सकता. सो यू कैन नॉट अप्लाई लॉ ऑफ मास एक्शन ऑन द ओवरऑल रिएक्शन but can apply on individual steps of a complex reaction. ठीक है, ये क्लियर है हमें. अब सेकेंड हम ये कहते हैं कि अच्छा यार ये तो बहुत अच्छी चीज हो गई,
कि अगर इस पे लग जाएगा तो यहाँ से तो फिर तो बस बैलेंसिंग पता होनी चाहिए, एंड इट्स डन, लाइफ कूल, ठीक है. बट प्रॉब्लम क्या है कि अब यहाँ पे दो स्टेप है, अब समझ नहीं आ रहा इससे स्पीड निकालें कि इससे स्पीड निकालें, ठीक है. तो हमने कहा कि यार थोड़ी लाइफ आसान भी करनी है लेकिन गलती भी नहीं करनी उस चक्कर में, ठीक है, तो थोड़ा सा ऑप्टिमाइज कर लेते हैं. तो हमने ऑप्टिमाइज कैसे किया, इसको मैं एक एग्जांपल से क्विकली समझा देता हूँ. तो फॉर एग्जांपल क्या नाम है बेटा आपका, लतिका, ठीक है, एंड निशु, और कोई उस साइड से, हाँ, अर्सला, राइट, आई एम प्रोनाउंसिंग इट करेक्ट, राइट, या. सो लतिका, निशु एंड अर्सला, राइट. सो वी हैव थ्री गर्ल एंड हु आर पार्टिसिपेटिंग इन अ बैटन रेस, ठीक है, रिले बैटन रेस इज सिंपल, क्या होता है कि ठीक है, अच्छा, यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन रेस, आई एम सॉरी, बट वी जस्ट विल रन इन आवर इमेजिनेशन, वी डोंट रियली हैव टू रन फिजिकली, ठीक है. तो रिले बैटन रेस सिंपल होता है कि एक तीन लोग की फॉर एग्जांपल टीम है, आप में से एक भाग के आएगा, वो सर्कल कंप्लीट करेगा, फिर दूसरे को बैटन पास कर देगा, फिर वो चक्कर मक करेगा, एंड देन फिर थर्ड का नंबर आएगा, और टोटल ऑब्वियसली जो इम्पैक्ट होगा वो टीम्स एफर्ट होगा, ठीक है. तो अब फॉर एग्जाम्पल लतिका डज दिस थिंग इन 3 मिनट्स, ठीक है, एंड निशु डज इट इन फॉर एग्जाम्पल 2 मिनट्स, राइट, एंड she is relaxed, she doesn't really care about race, she does it in 60 minutes perhaps she is walking, so in totality 65 minutes lag rahe hain. to as a coach main pareshan ho gaya, maine kaha yaar isko fir maine samjhaya ki karo fir, but kya wo she did it in 59 minutes, maine kaha doesn't really help, theek hai, to maine kaha ki theek hai kaam karte hain, isko samjhana mushkil hai, I think let's focus on the other two candidates, at least wo thoda sincere hai, meri baat sunte hain aur unko samjha deta hu. तो इनको मैंने समझाया तो इसने 2 मिनट्स कर लिया, इसने कुछ 1.5 मिनट्स कर लिया, अगेन जबकि काफ़ी डिफरेंस है, मतलब या मे बी 1.5 इसको ले लो, इसने 50% अपना टाइम कम कर दिया, विच मीन्स कि स्पीड डबल कर लिया ऑलमोस्ट, और इसका भी फॉर एग्जांपल 2 से 1 आ गया, तो स्टिल इट गोज टू बी व्हाट 62.5, राइट, नॉट मच ऑफ अ सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट इन टर्म्स ऑफ स्पीड, राइट. अब मैंने एक फिर क्या किया, कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है इससे, तो लेट्स अज्यूम कि ये अपने नॉर्मल स्पीड पर भागते हैं, तो मैंने कहा इससे एक बार बात कर लेता हूँ कि कैन यू डू ब्रिस्क वॉकिंग इफ नॉट मोर, तो शी सेड ओके आई कैन ट्राई, एंड शी डिड इट इन 30 मिनट्स, सो देन इन दैट केस द एवरीथिंग हैपेंड इन 35 मिनट्स, राइट. सो यहाँ पर स्पीड डबल हुई, यहाँ पर डबल नहीं हुई लेकिन ऑलमोस्ट डबल हो गई, विच मीन्स द मैक्सिमम इम्पैक्ट ऑन स्पीड केम थ्रू हर, ठीक है. तो स्लोवेस्ट स्टेप का ये स्लोवेस्ट स्टेप हम क्यों लेते हैं, इसलिए लेते हैं बिकॉज हम ये कह रहे हैं कि यार बाकी स्टेप्स की स्पीड बढ़ाने से भी ऑब्वियसली रिएक्शन की स्पीड पे फर्क पड़ेगा लेकिन इम्पैक्ट बहुत कम आएगा, ठीक है. लेकिन जो स्टेप स्लो है अगर मैं उसकी स्पीड बढ़ा दूँ तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इफेक्ट आएगा. तो इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन मल्टीपल थिंग्स, मतलब तो मैंने अपनी लाइफ आसान कर ली, मैंने कहा कि यार इसकी भी स्पीड बढ़ाओ, इसकी भी बढ़ाओ, इसकी भी बढ़ाओ, मगर एक के ऊपर फोकस कर लेते हैं जहाँ से मैक्सिमम इम्पैक्ट आएगा, एंड दैट वुड हेल्प, राइट. इट्स एज सिंपल एज फॉर एग्जाम्पल आपके एक सिलेबस में 3 चैप्टर आने थे एंड यू न्यू कि यार सेकंड चैप्टर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, और आपको पता है उस टाइम में एक ही चैप्टर पढ़ सकते हो या फिर आप तीनों चैप्टर का थोड़ा थोड़ा पढ़ सकते हो, तो आपकी ऑप्टिमाइजिंग स्ट्रैटेजी क्या होगी कि यार जिसमें से मैक्सिमम आना उसको अच्छे से कर लो कि उसका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटे, आपके मार्क्स ज्यादा आएंगे इंस्टेड आप तीनों को थोड़ा थोड़ा पढ़ के चले जाओ. तो दिस इज वॉट वी डू, ठीक है. तो अब ये चीज समझ में आ गई. सेकंड इज अगर मैं इसमें इनका ऑर्डर चेंज करता तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता. तो इससे व्हाट वी कैन अंडरस्टैंड हियर इज दैट इट डजंट रियली मैटर वेदर योर फर्स्ट स्टेप इज स्लो और सेकंड स्टेप इज स्लो और थर्ड स्टेप इज स्लो. काफी पर बच्चों को लगता है कि यार पहला स्टेप स्लो है तो इंपैक्ट डिफरेंट होएगा, नेक्स्ट होंगे स्लो तो डिफरेंट होएगा, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है. ये क्लियर हो गया. तो दैट इज व्हाई वी से दैट स्लोएस्ट स्टेप विल बी योर रेट रिमेनिंग स्टेप, और उसके हिसाब से हम लोग ये हमारे ऑर्डर हो जाएंगे. मतलब मैं रेट लॉ यहाँ पे रेट लिख दूंगा इसका, के इंटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए की पावर पी बी की पावर क्यू, राइट. सो आई विल राइट द रेट लॉ फॉर ओवरऑल रिएक्शन ऑन बिहाफ ऑफ द स्लो स्टेप यूजिंग लॉ ऑफ मास एक्शन, ठीक है. तो ये दोनों चीजें क्लियर हो गई. अब जैसे ये मैं इसलिए भी बता रहा हूँ क्योंकि अगर हम क्विकली कोरिलेट करूँ, अगर आपने थोड़ा सा भी अल्काइलाइड अगर पढ़ा है स्कूल में ये चैप्टर, तो आपने पढ़ा होगा SN1 SN2, है ना, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन
ठीक है, अब SN2 एंड SN1 में, इसमें वन और टू क्या होते हैं? नहीं, दीज वन एंड टू आर एक्चुअली मॉलिक्युलैरिटी. ठीक है, मॉलिक्युलैरिटी क्या होती है? पार्टिकल्स इन द रेट डिटरमाइनिंग स्टेप. सो नंबर ऑफ पार्टिकल्स पार्टिसिपेटिंग ऑन द रिएक्टेंट साइड इन द रेट डिटरमाइनिंग स्टेप. अगर वो एक सिंगल पार्टिकल है तो मॉलिक्युलैरिटी वन हो जाएगी एंड रिएक्शन विल बी कॉल्ड एज यूनिमॉलिक्युलर. अगर दो है तो इट विल बी बाईमॉलिक्युलर रिएक्शन और मॉलिक्युलैरिटी टू हो जाएगी. ठीक है, तो बेसिकली अगर आप SN2 और SN1 का जब हम मैकेनिज्म पढ़ेंगे तो यू वुड बी एबल टू कोरिलेट बोथ. सो SN2 इज एक्चुअली अ सिंगल स्टेप रिएक्शन विद टू मॉलिक्यूल्स पार्टिसिपेटिंग इन दैट वन सिंगल स्टेप. ठीक है, तो इसलिए मॉलिक्युलैरिटी टू हो जाती है. Whereas SN1 is a complex reaction, happens in two step, कि पहले reaction में carbocation बनता है, leaving group निकल जाता है, और उसके बाद फिर carbocation के ऊपर nucleophile attack करता है. ठीक है, तो जिसमें अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सिर्फ एक molecule है जो टूट रहा है, तो ये molecularity क्या हो गई? One, तो that is why it's called unimolecular nucleophilic substitution, bimolecular nucleophilic substitution. ठीक है, we'll talk about that at length, but ये चीज़ clear हो गई सबको? ठीक है, good. नेक्स्ट इसी में एक और क्विक थिंग विच इज अगेन लिंक टू इट. डू यू हैव अ क्लू अबाउट ट्रांजिशन स्टेट? और इफ आई टॉक अबाउट व्हाट इज अ ट्रांजिशन स्टेट एंड व्हाट्स एन इंटरमीडिएट? मैं वापस से ना वही सेम रिएक्शंस लिख रहा हूँ यहाँ पे. एलिमेंट्री कॉम्प्लेक्स, मैं बस क्विकली शॉर्ट में आई एम जस्ट राइटिंग इट देम हियर. ए बी एंड सी, दिस इज एन एलिमेंट्री रिएक्शन, दिस इज अ कॉम्प्लेक्स रिएक्शन. दो लुक लाइक सेम, बट आई एम जस्ट टेकिंग अ जनरल थिंग हियर. इन विच स्टेप वन में हो रहा है हमारा ए प्लस बी फॉर्मिंग डी पी क्यू आर, एंड स्टेप टू में बी एंड डी आर फॉर्मिंग सी STU, right? Good. And yeah, so that, and this is the slow step, let's assume. Right. So first thing is that intermediate kahan par hai is reaction mein hai? Yahan par koi nahi hai. Theek hai, to obviously single step reactions mein intermediate aapko abhi milega hi nahi. It will always be observed in complex reactions or multi step reactions. Theek hai, transition state kahan kahan par hoegi? 1, 2, 3, 3 case ki baat kar raha hu. Where all you will find transition state. Do you have idea about what is transition state? Nahi, koi clue nahi. Dekho, for example, main nucleophilic substitution wala example hi leke batata hu. To maan lete hain mere paas ek ye compound hai. CH3Cl. Theek hai, methyl chloride. और हाइड्रोक्साइड आइन आके इस पे अटैक करता है, तो OH माइनस जो है बेसिकली, क्योंकि क्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, इसने यहाँ पे से इलेक्ट्रॉन खींचे हुए हैं, सो दिस कार्बन बिकम्स अ पॉजिटिव चार्ज सेंटर. और ऑब्वियसली यहाँ पे नेगेटिव चार्ज डेंसिटी बहुत ज्यादा हाई है, तो इट गोज एंड काइंड ऑफ स्टार्ट्स फॉर्मिंग अ बॉन्ड विद इट. तो इट गोज एंड अटैक टू इट एंड ये निकल जाता है, तो रिएक्शन सिंपली हो जाती है कि आपका मीथेनॉल फॉर्म हो गया और Cl- निकल गया. ठीक है, अब जैसे कि ये रिएक्शन को अगर मैं, ये रिएक्शन SN2 मैकेनिज्म से अगर होती है, तो इन दैट केस दिस हैपेंस इन वन सिंगल स्टेप, इन विच क्या होता है, इस कार्बन का इधर क्लोरीन के साथ बॉन्ड ब्रेक करता है और ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड फॉर्म होता है. ठीक है, और समहाउ ये दोनों चीजें साइमल्टेनियसली हो रही होती है. ठीक है, तो इन दैट वन सिंगल स्टेप दिस इज द ट्रांजिशन स्टेट, राइट, कि जिसमें कुछ बॉन्ड्स बन रहे हैं, कुछ बॉन्ड्स टूट रहे हैं. बट एक छोटा सा कंफ्यूजन अगेन जो फिर आएगा उसको मैं अभी क्लैरिफाई कर देता हूं. ये ट्रांजिशन स्टेट तो तभी शुरू हो जाएगी जैसे ये अटैक करेगा, और ये प्रोसेस की चीज है ये, तो मतलब जैसे अभी धीरे धीरे बॉन्ड बन रहा है, धीरे धीरे बॉन्ड टूट रहा है, इवेंचुअली ये बॉन्ड पूरा टूट गया, इवेंचुअली ये बॉन्ड पूरा बन गया. तो ये तो बीच में बहुत सारी चेंजिंग स्टेट है, ऐसा नहीं ना कि एक कॉन्स्टेंट स्टेट की बात हो रही है. भाई धीरे धीरे यहाँ बॉन्ड बन रहा था, यहाँ टूट रहा था, तो स्टेट वॉज चेंजिंग इट सेल्फ. Now, all these states are not called transition states. So it's called transition state when its potential energy is maximum.
यानी कि व्हेन इट्स द मोस्ट इट्स इन द मोस्ट अनकंफर्टेबल और अनस्टेबल सिचुएशन देन दैट स्टेट इज कॉल्ड ट्रांजिशन स्टेट. ठीक है, आपने शायद ये एनर्जी प्रोफाइल वाला कॉन्सेप्ट देखा होगा. यहाँ प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन में हम वो नहीं बात कर रहे कि कितने मतलब वन मोल प्रोडक्ट बन गए या टू मोल्स प्रोडक्ट बन गए. प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन मीन्स एक सिंगल स्टेप का, एक मॉलिक्यूल का क्या उसकी एग्जैक्टली अगर उसका एक टक्कर हुई है, जो भी उसका रिएक्शन हो रही है उसका क्या प्रोग्रेस हो रही है. तो हमने कहा कि रिएक्टेंट की एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी कम थी एंड जैसे ये कोलाइड करे, फॉर एग्जाम्पल दिस हैपेंड, देयर बॉन्ड स्टार्टेड फॉर्मिंग, देयर बॉन्ड स्टार्टेड ब्रेकिंग एंड पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हुई, इवेंचुअली फिर डिक्रीज हुई. And then it became constant. Once it became constant, it means your product has been formed. So this energy is representing average enthalpy or average potential energy of product. Abhi enthalpy chhod dete hain. ठीक है, और this is representing average energy of reactants. ठीक है, और इनके बीच का difference is called activation energy. इनके बीच का difference enthalpy change. ठीक है ना, but let's leave that right now. अब यहां पर हम देख रहे हैं ये वाला पॉइंट पीक है. ठीक है, दिस पॉइंट इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग एनर्जी ऑफ द ट्रांजिशन स्टेट बिकॉज दिस सिचुएशन यहां पे, अब मैं कहूं कि अगर ये मॉलिक्यूल की शक्ल बदलती जा रही है तो जो भी चेंजेस आ रहे हैं तो इस पॉइंट पे जो भी शक्ल होएगी, जो भी फेस होएगा, विच इज कोरिलेटेड विद द मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी, दिस स्टेट इज कॉल्ड ट्रांजिशन स्टेट. So this is not transition state, this is the actually potential energy of that transition state. So this is your transition state, right? So this is referring to the high energy of transition state. So transition to pure through pure usme ho raha hai, lekin aap actually sirf AC wale point ke ko transition state bolte ho. To aur in dono ki energy mein jo difference hai wo kya hota hai? Activation energy. Theek hai, तो अगर आप देखो तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसमें कुछ भी नहीं है. एंड वाई इज दैट इंपॉर्टेंट वो मैं भी क्विकली बता देता हूँ. टू ऑर्गेनिक थिंग कि देखो अब क्या हो रहा है कि बहुत सिंपल अगर हम प्रैक्टिकल देखें तो क्या हुआ, दो मॉलिक्यूल हैं, ये तेजी से मूव कर रहे हैं. काइनेटिक एनर्जी इनकी ज्यादा है, पोटेंशियल एनर्जी क्या है, जो भी इनके आपस में इंट्रैक्शन हो रहे हैं उसकी वजह से, अट्रैक्टिव फोर्सेज, रिपल्सिव फोर्सेज की वजह से. नाउ दिल कोलाइड, ठीक है, द मोमेंट दिल कोलाइड इनका कुछ आपस में इंट्रैक्शन हुआ, ये कोलिजन थ्योरी के अराउंड रिलेटेड है कॉन्सेप्ट. तो दिस बॉन्ड स्टार्टेड ब्रेकिंग, दिस बॉन्ड स्टार्टेड फॉर्मिंग, क्योंकि बॉन्ड फॉर्म करने के लिए दिस ऑर्बिटल हैज टू गॉट वैकेंट, क्योंकि यहां पे जब ये ओवरलैप करता है तो ये इस तरह से होता है, ये कार्बन, क्योंकि ये हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल है कार्बन का, तो ऑक्सीजन का जो ये ऑर्बिटल जो ओवरलैप करता है ये टेल से ओवरलैप करता है, तो इलेक्ट्रॉन जो ऑर्बिटल की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है दैट इज ऑलमोस्ट एट मिनिमम टू दिस साइड. तो इट कैन, दिस बॉन्ड कैन ओनली फॉर्म जब यहां से बॉन्ड टूटे और इधर ऑर्बिटल शिफ्ट हुए. ठीक है, तो विच मीन्स दैट कि स्टार्टिंग में बॉन्ड ब्रेकिंग ज्यादा होगी और बॉन्ड फॉर्मेशन स्लो होगा. बॉन्ड ब्रेकिंग ज्यादा हो रही है इसलिए पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है, फॉर्मेशन भी हो रहा है बट ब्रेकिंग का इंपैक्ट ज्यादा है, तो इन टोटैलिटी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है. दिस पॉइंट पे मान लीजिए बराबर से चल रहे हैं एंड आफ्टर दैट बॉन्ड फॉर्मेशन टेक्स अप टेक्स द लीड एंड दैट इज वेयर पोटेंशियल एनर्जी स्टार्ट्स इंक्रीजिंग. दिस इज द पॉइंट व्हेन नो बॉन्ड फॉर्मेशन, नो बॉन्ड ब्रेकिंग इज हैपनिंग. तो प्रैक्टिकली क्या हुआ कि ये दो आगे टकराए, अब ये फॉर एग्जाम्पल यहीं चल रहे हैं, अब इनके अंदर पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है, इस इन दोनों की टोटल मिला के पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रही है जो कि पहले इतनी थी. नाउ दिस इन टोटैलिटी देयर पोटेंशियल एनर्जी इज इंक्रीजिंग, तो ये एनर्जी आ कहां से रही होगी? नहीं, वो तो उससे तो हम उसे उसकी वजह से, वो तो हम ये कह रहे हैं कि दैट इज पोटेंशियल एनर्जी क्या बता रहा है कि ये पोजिशन अच्छी नहीं है जिसमें ये अभी है, राइट, कि देयर दिस इज इंक्रीजिंग. व्हाई दिस इज इंक्रीजिंग? बिकॉज बॉन्ड ब्रेक कर रहा है. मैं कह रहा हूं ये एनर्जी कहीं से तो आ रही होगी ना, इट वुड बी कमिंग थ्रू काइनेटिक. पहले वो तेज आ रहे थे जैसे टकराए, अब दिस दे गॉट स्लो. ठीक है, तो काइनेटिक क्या कन्वर्ट हो रही है उनके पोटेंशियल में. यहाँ पे ये ट्रांजिशन फेज हुआ, तो जैसे जैसे ये पोटेंशियल एनर्जी कम होती जाएगी काइनेटिक बढ़ती जाएगी एंड धीरे धीरे जैसे टकराए फिर उसके बाद दिल मूव अवे. ठीक है, तो इफ यू कुड इमेजिन एंड यू कुड अंडरस्टैंड ऑल दिस एक्टिवेशन एनर्जी एक्चुअली कम्स थ्रू काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स. ठीक है, एज पर दी कोलिजन थ्योरी, ट्रांजिशन स्टेट थ्योरी के हिसाब से थोड़ा सा स्टोरी डिफरेंट है क्योंकि नॉट एवरी रिएक्शन हैपेंस थ्रू कोलिजन, राइट, बट बाय कोलिजन थ्योरी दिस हैपेंस थ्रू काइनेटिक एंड दैट्स हाउ टेम्परेचर का इंक्रीज वुड डज हेल्प बिकॉज काफी सारे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जिनकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगी
वो बढ़ जाएंगे और ज्यादा मॉलिक्यूल्स ये बैरियर क्रॉस कर पाएंगे एंड देयर बाय रिएक्शन का रेट बढ़ जाएगा, जो सेम सिंपल थ्योरी है. नाउ हाउ इज दिस इफेक्टिव फॉर अस इज एक ऐसे हाइपोथेटिकल केस ले लेते हैं, दो रिएक्शन है मेरे पास R1 एंड R2, ठीक है, जिसमें रिएक्टेंट्स की एनर्जी सेम है और प्रोडक्ट की एनर्जी भी सेम है, ठीक है, सिर्फ ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी डिफरेंट है एंड बिकॉज ये डिफरेंट है तो ऑब्वियसली एक्टिवेशन एनर्जी दोनों की वेरी कर गई, और जिसकी एक्टिवेशन एनर्जी कम है उसकी स्पीड ज़्यादा होगी एंड जिसकी एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा है उसकी स्पीड कम होगी, है ना, ये तो हमें पता है, लोअर द एक्टिवेशन एनर्जी हायर द स्पीड एंड सो ऑन. ठीक है, गुड. तो अगर मेरे पास रिएक्शन दो स्टेप में हो रही है तो उसका ग्राफ कैसा दिखेगा? फॉर एग्जाम्पल ये स्लो स्टेप है तो द ग्राफ वुड लुक लाइक दिस. ठीक है, अब मैंने ये ऐसे क्यों बनाया? बिकॉज यहाँ पर कुछ ये पार्टिकल्स का आपस में कुछ कोलिजन कुछ हो रहा होगा, कुछ बॉन्ड टूट रहे होंगे, कोई बॉन्ड बन रहे होंगे, तो ट्रांजिशन यहाँ पे होएगा, सेम चीज यहाँ पर भी होगी. तो यानी कि जितने भी स्टेप्स होते हैं सबका ट्रांजिशन स्टेट होता है. तो ट्रांजिशन स्टेट इज देयर फॉर एवरी स्टेप बट इंटरमीडिएट डज नॉट इज नॉट देयर फॉर एनी ऑल रिएक्शंस. इट विल बी देयर ओनली फॉर कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस, नॉट फॉर सिंगल स्टेप रिएक्शंस. ठीक है, पहली बात. सेकेंड इज कि अगर आप ध्यान से नोटिस करो तो मैंने ये गैप काफी ज्यादा बनाया है जबकि ये वाला गैप काफी कम है, विच मीन्स दिस इज अ फास्ट स्टेप एंड दिस इज बाय डिफॉल्ट अ स्लो स्टेप. वो मैंने इसके हिसाब से बनाया. अगर मैं ये चेंज कर देता, अगर ये स्लो रखता तो ग्राफ में मेरा फॉर एग्जाम्पल इस टाइप से बन रहा होता. तो काफी बार क्वेश्चन उल्टा पूछ लेते हैं कि ये कि इस वाली रिएक्शन से कौन सा ग्राफ मैच कर रहा है और वाइस वर्सा कि इस ग्राफ से कौन से रिएक्शन मैच कर रही है. तो ये थोड़ा सा आपको एक आइडिया होना चाहिए एंड ऑब्वियसली क्योंकि हमें स्लो से ही देखना है सिर्फ, तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. मतलब मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे सिर्फ ये देखना है कि इस पर क्या हो रहा है. What are the factors which are increasing or decreasing the activation energy? ठीक है, अब आपको क्या, ये तो वापस काइनेटिक्स वही सेम पढ़ा दिया, पता नहीं क्या इसका क्या फायदा यहाँ पे. तो इसका फायदा ये है कि जो आपकी ट्रांजिशन स्टेट है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक रिएक्शन है जो कि लेट्स अज्यूम एक तरीके से होती है एंड ये आपके रिएक्टेंट हो गए, दिस इज रिप्रेजेंटिंग योर ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है, एंड सो ऑन एंड दिस इज योर एक्टिवेशन एनर्जी. मैंने कुछ ऐसा किया जिससे रिएक्शन सेम जैसे होती वैसे ही हुई बट किसी तरीके से जो ट्रांजिशन स्टेट थी वो स्टेबलाइज हो गई. मतलब सम फैक्टर मैंने किया या कहीं अपने आप हो गए, सम फैक्टर एक्चुअली हेल्प्ड इन द स्टेबलाइजेशन ऑफ ट्रांजिशन स्टेट फॉर सम टाइम. मतलब जैसे जब वो प्रोसेस हो रहा है इसलिए मतलब वो पीड़ा से होके गुजरना तो पड़ेगा ही, बट वो इसलिए वो कम हो रही है पीड़ा. ठीक है ना, दैट्स ऑल. तो That's it. So this through this transformation, ये जो transition state है, this is let's suppose TS dash, ठीक है? ये stabilize क्यों हुई? ये potential energy कम क्यों हो गई? क्योंकि for example कुछ what something happened. For example, let's suppose this is the molecule RL, ठीक है? Which is breaking down into R plus and L minus, ठीक है? तो transition state कैसी होगी? What would be the transition state? Transition state होगी कि R और L का bond break कर रहा है. Let's assume ये delta plus ये delta minus. दिस इज योर ट्रांजिशन स्टेट. यूजली इसको यहाँ पे हैश टैग से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है. तो अब इसमें क्या होता है कि अब ये वाला मॉलिक्यूल डज नॉट हैव चार्जेस ओवर इट, ऑलमोस्ट न्यूट्रल टाइप है, थोड़ा बहुत होगा बट बहुत कम होगा इन कंपेरिजन टू दिस वन. तो अगर मैं इसी रिएक्शन को एक पोलर सॉल्वेंट में करा दूँ, मान लो ये पहले नॉन पोलर में हो रही थी, अब पोलर में होने लग जाएगी, फॉर एग्जाम्पल वाटर या फिर सिमिलर कोई पोलर सॉल्वेंट में करा रहे हैं जो कि इस पॉजिटिव और नेगेटिव को अट्रैक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं. मतलब कोई पोलर सॉल्वेंट है जिसमें फॉर एग्जांपल नेगेटिव एंड पॉजिटिव एंड पॉजिटिव एंड नेगेटिव एंड व्हिच इज काइंड ऑफ प्रोवाइडिंग इट सम डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, जिससे क्या हुआ इसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो गई. तो वो कहाँ, वो यहाँ से यहाँ आ गया, रिएक्शन सेम हो रही है क्योंकि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में कुछ खास फर्क नहीं पड़ा. प्रोडक्ट में हो सकता है थोड़ा फर्क पड़ गया क्योंकि इन पे भी चार्जेस हैं, दैट्स ऑल. बट इससे मेरे को मतलब नहीं है, मेरे को मतलब अभी किससे है, इससे. तो बिकॉज ऑफ दिस रीजन द एक्टिवेशन एनर्जी डिक्रीज्ड and thereby speed of reaction will increase.
So that is why this all this concept is important, because now, if you really want to understand or predict what would be happening in organic chemistry, and often, काफी बार क्या होता है कि दो तरीके हैं भाई, या तो आप एक्चुअली रट लो कि ये केस में ये होता है, ये केस में ये होता है, और दूसरा अगर आप जेन्युइनली प्रेडिक्ट करना चाहते हो, ऑल्दो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपने सीख लिया तो 100% आप हमेशा आपको एकदम ये सही बता रहे होगे, क्योंकि बहुत सारे इफ एंड बट हैं, ठीक है। एंड तो अब लेकिन ये कि आप काफी सही स्ट्रक्चर तरीके से सोच पाओगे और आपको ज्यादा अच्छे से याद रहेगा, ठीक है। तो दिस कैन हेल्प इफ यू नो दैट लॉट ऑफ factors, a lot of product, जैसे कि ये major product बन रहा है, minor product, मतलब as simple as that, या फिर for example SN2 होगा कि SN1 होगा reaction में, E1 होगा कि E2 होगा, ठीक है, ये कहीं ना कहीं transition state से related होते हैं। SN2 for example polar solvent में अच्छा होगा कि नहीं होगा, polar protic में अच्छा होगा कि polar protic में अच्छा होगा, ये सारी जो चीज़ें हैं they all can be easily related to understanding of how these factors will be stabilizing or destabilizing the transition state. If they are stabilizing the transition state, it means उस वाले process का speed बढ़ जाएगी and would be favoring it. अगर destabilize कर रहे हैं तो उस process की obviously activation energy बढ़ गई, speed कम हो गई और वो उसको कम favor कर रहे हैं। अब speed से favor और या opposition कैसे हो रहा है वो मैं quickly बता देता हूँ, and this is the last thing which we need to gather from chemical kinetics for our use, ठीक है, in alkyl halides. We have understood a concept called parallel reaction. I don't know if you have read it or not. It's a simple concept. Okay, no. So parallel reaction is ki maan lete mere paas ek A reactant hai, this is forming B, and at the same time it's forming C. Theek hai? Ab aisa lag raha hai ki A, B aur A, C. Let's assume ye ek concept hai aur let's assume ye ek concept hai. So it seems to me at the beginning ki dono same cheeze hai. ये अलग है, सेम चीज़ है। तो चलो अब ऐसा करते हैं, ये मैं कहता हूँ सेम है भी और नहीं भी है, इन व्हाट सेंस दे आर सेम एंड इन व्हाट सेंस दे आर नॉट इन टर्म्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन। हाँ, क्या चीज़? नहीं बता दो, इसमें डिफरेंस ये है, सिंपल है, बेसिकली यहाँ पर रिएक्शन ये दो रिएक्शंस हो रही है, ए से बी बन रहा है और ए से सी बन रहा है, ठीक है। लेकिन जब मैं इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और ऐसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर भी यही हो रहा है, ए से बी बन रहा है अलग और ए से सी बन रहा है। बट इन दिस टू डिफरेंट काइंड ऑफ रिप्रेजेंटेशन, द वन पॉइंट विच आई वॉन्ट टू हाईलाइट इज दैट इस कंटेनर में जो ए है वो यानी कि ये रिएक्शन अलग कंटेनर में हो रही है। दिस ए इज नॉट एट ऑल रिलेटेड विद दिस ए इन एनी फॉर्म, सिर्फ ये है कि हाँ भाई तू भी है, मैं भी हूँ, गुड, दैट्स ऑल। हाँ तेरी रिएक्शन बढ़िया चल रही है, हाँ मेरी भी बढ़िया चल रही है, इट्स गुड। बट यहाँ पर एक ही कंटेनर में जो एक कॉमन ए पड़ा हुआ है, उसी में से कुछ ए के मॉलिक्यूल बी बना रहे हैं और कुछ ए के मॉलिक्यूल सी बना रहे हैं, ठीक है, ये समझ में आ गया। तो इसको हम बोलते हैं पैरेलल रिएक्शंस और कंपीटिंग रिएक्शंस, क्योंकि एक तरीके से रिएक्शन दोनों सेम रॉ मटेरियल के लिए कंपीट कर रही हैं, कि एक ही रॉ मटेरियल से बी भी बन रहा है और सी भी बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि ए इसका अपना ए अलग यूज हो रहा है, इसका अपना ए सी अलग यूज हो रहा है, एंड दे आर इन डिफरेंट कंटेनर। सो दैट इज व्हाई दिस रिप्रेजेंटेशन इज डिफरेंट फ्रॉम दिस वन। नाउ अब इससे इसमें होता क्या है, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लेते हैं एक मेरे पास एक बड़ा सा एक फॉर एग्जांपल कंटेनर है, बहुत बड़ा सा, जिसमें बहुत सारी बॉल्स पड़ी हुई हैं, एंड लेट्स अज्यूम ऑल ऑफ दीज आर वाइट बॉल्स, एंड देर आर टू टीम्स, वन इज़ अ रेड टीम, अनदर इज़ अ ब्लू टीम, एंड दे हैव टू पेंट दीज बॉल्स एंड फॉर एग्जाम्पल थ्रो इन देयर ओन कंटेनर्स, ठीक है, और जिसकी ज़्यादा बॉल होंगी वो जीत जाएगा, सिंपल, ठीक है। तो बस रेड पेंट करना है और यहाँ पे ये बॉल डाल दी रेड वाली हमने, और यहाँ पे ब्लू पेंट करा और यहाँ पे हमने ब्लू वाली बॉल्स डाल दी, ठीक है, गुड। अब हमने देखा कि यार क्या हो रहा है कि रेड वाला जो बंदा है बहुत ही एकदम एग्रेसिवली कर रहा है, इज वेरी एंथुजियास्टिक एंड इज डूइंग इट वेरी एग्रेसिवली, और कुछ तो इसने स्कीम फिगर आउट कर ली है, ही इज डूइंग इट एट टू बॉल्स पर मिनट on an average, this is his average speed, ठीक है, और इसकी स्पीड चल रही है roughly, let's assume one ball per minute, और assuming कि यही constant speed चल रही है for few minutes, और यहाँ पर 99 balls exist करते हैं,
तो इवेंचुअली यहाँ पे 66 आ जाएंगे और यहाँ पे 33 आ जाएंगे, कोई डाउट ही नहीं है इसमें, ठीक है ना। तो प्रॉब्लम क्या है कि अगर ये रॉ मटेरियल सेम है और दो रिएक्शन उसी रॉ मटेरियल कॉमन रॉ मटेरियल से हो रही है, तो दोनों रिएक्शन रॉ मटेरियल के एक्सेस के लिए एक दूसरे से लड़ रही होंगी, ठीक है। इन या फिर ऐसे कह लो, सिंपल सा फंडा है कि दो लोग एक ही थाली में खाना खा रहे हैं या पिज्जा खा रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल, इट्स अ वेरी कॉमन एग्जाम्पल। तो और ये मतलब इट्स अ हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस विद मी, सो आई, बट आई एम ऑन दिस साइड एक्चुअली। तो मैं बहुत आराम आराम से खाना खाता हूँ, तो एंड इट यूज टू हैपन विद मी इन कॉलेज टाइम। तो हम पिज्जा ऑर्डर करते थे और पता चलता था आई एंड अप ईटिंग ओनली वन स्लाइस एंड द अदर गाय एंड अप ईटिंग द होल, ऑलमोस्ट होल पिज्जा बिकॉज हिज स्पीड वॉज क्वाइट गुड। सो तो ये सही, तो जब कॉमन रिसोर्स है और उस पर दो कॉम्पिटिशन है, वो एक्चुअली ये नहीं कि मेरे हाथ से छीन रहा है, ही इज टेकिंग इट फ्रॉम दैट सेम कॉमन सोर्स, बट इज जस्ट दैट ही इज कंज्यूमिंग इट वेरी फास्ट एंड आई कुड नॉट। तो सेम चीज़ यहाँ पे हो रही है कि रेड वाला जल्दी जल्दी यहाँ पे बॉल्स वो कर रहा है, पेंट कर रहा है, और ये नहीं कर पा रहा, तो ये ज़्यादा बन गई, यहाँ पे कम बन गई। विच मीन्स कि अगर मैं इसी चीज़ को कोरिलेट करूँ कि ये मेरा ए हो गया जिससे रिएक्शन हो रही है और यहाँ पे मेरे पास बी फॉर्म हो रहा है और यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल सी फॉर्म हो रहा है, तो किसका कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा, बी बनेगा कि ज़्यादा बनेगा सी बनेगा, मतलब दैट वुड बी डिपेंडेंट ऑन देयर स्पीड। इफ स्पीड ऑफ बी वन, लाइक फॉर एग्जाम्पल इसको के बी बोलते हैं, इसको के सी बोलते हैं, के बी एंड के सी आर रेट कॉन्स्टेंट, ठीक है, रेट कॉन्स्टेंट डिपेंड करता है स्पीड इन जनरल, ये रिएक्शन की बाय नेचर स्पीड ज्यादा है कि बाय नेचर स्पीड कम है। तो इफ इट हैज हायर रेट कॉन्स्टेंट, इट मीन्स द स्पीड ऑफ दिस रिएक्शन इज हाई, विच मीन्स दैट द प्रोडक्ट क्वान्टिटी वुड बी हायर इन कंपेरिजन टू दिस ऑलवेज। इन फैक्ट अगर आप मतलब हम अगर ये करें तो इट वुड टर्न आउट टू बी इन द रेशियो ऑफ के बी एंड के सी, ठीक है, इफ इट्स रनिंग एट अ कॉन्स्टेंट स्पीड फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। बाकी बहुत सारी चीजें जो चेंज कर देती हैं, विच मीन्स दैट द हायर द स्पीड ऑफ अ रिएक्शन इन अ पैरेलल रिएक्शन, लार्जर वुड बी द क्वांटिटी ऑफ द प्रोडक्ट फॉर्म, एंड दैट इज नथिंग बट वही ऑर्गेनिक में जो हम इतना हल्ला करते रहते हैं, मेजर प्रोडक्ट माइनर प्रोडक्ट, तो यही है और कुछ भी नहीं है। तो जब भी आप ऑब्जर्व करते हो मेजर प्रोडक्ट या माइनर प्रोडक्ट, वो एक्चुअली यही होता है। अब फॉर एग्जांपल, कैन समवन टेल मी मार्कोनिकोव्स रूल वाली कहानी क्या होता है? तो एक काम करते हैं उसी को फिर यहाँ पे ना, लेट्स जस्ट पुट इट हियर। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कंपाउंड है एंड इस पे HBr का नॉर्मल एडिशन हो रहा है, कोई परोक्साइड इफेक्ट कुछ नहीं, ठीक है, स्टैंडर्ड सिंपल। तो देर आर टू पॉसिबिलिटीज, ठीक है, ऑफ द एंड प्रोडक्ट। तो मैं फाइनली पहले वो बना देता हूँ CH3CH2CH, sorry, CHBr, नहीं ठीक बनाया ना मैंने, नहीं गलत बना दिया, H वुड गो हेयर एंड Br वुड कम हेयर, एंड इसमें ये हो जाएगा CH2BrCH2CH3, ठीक है ना, सही है, कहाँ पे बेटा, यहाँ पे, नहीं ठीक, तो है चार बॉन्ड तो होंगे। तो अब हम एंड प्रोडक्ट ये बन रहा है, इसमें एंड प्रोडक्ट ये बन रहा है, तो आपके हिसाब से मेजर प्रोडक्ट कौन सा होगा? ऊपर वाला, दिस वुड बी द मेजर प्रोडक्ट। वाई क्या है मार्कोनिकोव्स रूल? एच गोज टू दी अडेंडम, हाँ, गोज टू दी नेगेटिव अडेंडम, पॉजिटिव अडेंडम, अडेंडम कौन है जो एड हो रहा है, नेगेटिव की पॉजिटिव वाला? अच्छा जो भी, तुम पहले अपने बता दो फिर मैं कंफ्यूज हो गया था भाई। हाँ बताओ बताओ, सो नेगेटिव पार्ट ऑफ द अडेंडम विल गोज टू द कार्बन विच हैज लीस्ट नंबर ऑफ हाइड्रोजन अराउंड दैट डबल और ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है। नाउ अब ये रूल का लॉजिक क्या है, बहुत सिंपल है, ये रिएक्शन दो स्टेप में होती है, ठीक है। इसमें पहला स्टेप होता है स्टेप वन, एच बी आर एसिड है, इट गिव्स दी एच प्लस जाके इन दोनों में से कहीं पे ऐड होगा, ठीक है। या मैं एक काम करता हूँ, मैं एक्चुअली इसको यहीं पे बनाता हूँ, राइट, तो यू वुड बी एबल टू सी इट क्लियरली। तो फॉर एग्जांपल पहले स्टेप में एच प्लस आया, एच प्लस जाके ऐड होगा, ये यहाँ पे भी ऐड हो सकता है और यहाँ पर भी हो सकता है, इट हैज अ चॉइस, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल वो यहाँ पर ऐड हो गया, इस वाली रिएक्शन के लिए इट इज गेटिंग एडेड हेयर, तो इट विल बिकम सी एच थ्री,
और क्योंकि यहाँ पे अगर ऐड होएगा तो इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के हिसाब से ये पाई बॉन्ड ब्रेक करके इस तरफ जाएगा, तो नेगेटिव चार्ज यहाँ आएगा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, तो दिस वुड बी सी एच प्लस सी एच थ्री, ठीक है। एंड देन ऑब्वियसली प्लस चार्ज यहाँ पे है तो बी आर माइनस इस पे जाके अटैक कर देगा, ये बन जाएगा सिंपल। सेकेंड है कि भाई एच प्लस के पास दूसरा चॉइस था कि वो यहाँ जाके अटैक करे, अगर यहाँ जाएगा तो ये इधर शिफ्ट करेगा, विच मीन सी एच थ्री पे प्लस, सॉरी सी एच टू पे प्लस चार्ज आएगा एंड यहाँ पे सी एच टू सी एच थ्री बन जाएगा, और बिकॉज यहाँ पे इस पे प्लस चार्ज है तो बी आर माइनस जाके यहाँ अटैक कर रहा है, ठीक है। नाउ इफ आई लुक एट ओनली वन रिएक्शन, फॉरगेट अबाउट कि सेकंड दिखी नहीं रही मान लेते मेरे को, अगर मैं देखूँ तो ये टू स्टेप रिएक्शन है, तो ओवरऑल दिस एडिशन ऑफ एच बी आर ऑन एन एल्कीन इज अ कॉम्प्लेक्स रिएक्शन हैविंग टू स्टेप्स इन विच दिस इज द इंटरमीडिएट, ठीक है। तो पहला स्टेप जो है मेरा एक ये है और सेकेंड स्टेप ये है, जिसमें पहले स्टेप में एच प्लस ऐड हो रहा है, सेकेंड में बी आर माइनस ऐड हो रहा है। इस केस में थ्रू एक्सपेरिमेंट्स वी हैव फिगर्ड आउट दिस इज द स्लो स्टेप एंड दिस वन इज द फास्ट स्टेप, सो बाय डिफॉल्ट दिस इज द स्टेप विच विल बी डिटरमाइनिंग रेट, ठीक है, राइट। अब रेट डिटरमाइन हम जो कर रहे हैं तो यानी कि बेसिकली जितना अगर फास्ट ये स्टेप हो पाएगा उतना ही ओवरऑल रिएक्शन फास्ट हो जाएगी, एंड उतना ही ओवरऑल रिएक्शन जितना फास्ट हो जाएगी उतना इसका प्रोडक्ट ज्यादा बनेगा, ठीक है। अब ये वाला स्टेप फास्ट कब होगा, सॉरी मतलब एज इन इस व्हाट आर द फैक्टर्स व्हिच कैन मतलब मेक दिस स्टेप बी फास्ट और स्लो, वुड बी स्टेबिलिटी ऑफ ट्रांजिशन स्टेट, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल इस रिएक्शन इस वाले स्टेप का ट्रांजिशन स्टेट क्या होगा, ये पाई बॉन्ड ब्रेक कर रहा है, इस पे हाइड्रोजन ऐड हो रहा है, हाइड्रोजन का प्लस चार्ज कम होता जाएगा क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आ रही है, और यहाँ पर प्लस चार्ज आपका एस्टैब्लिश होता जाएगा क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस तरफ जा रही है। इस पे फर्क नहीं पड़ेगा अनलेस एंड अनटिल स्पीड्स में डिफरेंस हो, तो यहाँ से आ रही है इधर से जा रही है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो प्राइमरली इसके अराउंड है, ठीक है। तो दिस इज द कार्बन विच इज एट प्रॉब्लम इन योर ट्रांजिशन स्टेट, सेम चीज इसमें भी होगी, इसमें ये वाला कार्बन की बजाय ये वाला कार्बन होगा जिसपे धीरे धीरे प्लस चार्ज आ रहा है, वो कह रहे हैं मेरे तो लाइफ अभी चल थी है, पता नहीं क्या हो गया अचानक से ये बॉन्ड इसने ब्रेक कर दिया, और क्यों अपने फायदे के लिए कि यार मैं तो पाई बॉन्ड ब्रेक करके सिग्मा बॉन्ड बनाऊंगा क्योंकि वो ज्यादा स्टेबल होता है और मतलब उसमें एकदम स्ट्रॉन्ग बॉन्ड रहता है, और ये कह रहे हैं कि यार हाँ मतलब दिस इज रॉन्ग विच इज हैपनिंग हियर, सो दिस ट्रांजिशन स्टेट कैन बी स्टेबलाइज इफ दिस प्लस चार्ज कुड बी स्टेबलाइज इन सम वे एंड विच कैन बी डन थ्रू दिस सी एच थ्री थ्रू प्लस आई एन प्लस एच इंडक्टिव एंड हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है। जबकि अगर मैं इस वाले के लिए ट्रांजिशन स्टेट बनाऊंगा तो आप देखना क्या होगा, सी एच टू पे डेल्टा प्लस चार्ज आ रहा है, इनका पाई बॉन्ड ब्रेक कर रहा है, ये वाले कार्बन पे हाइड्रोजन ऐड कर रहा है एंड देन सी एच थ्री, तो इस वाले को तो कोई स्टेबलाइज ही नहीं कर रहा, तो ऑब्वियसली ये ट्रांजिशन स्टेट कम स्टेबल है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है, इसकी स्पीड कम होगी, तो रिलेटिवली ये वाला स्लो है, अगर यही स्लो बन रहा है तो उसके आगे वाला तो और भी स्लो बनेगा, ये वाला फास्ट बन रहा है तो उसके आगे वाला रिलेट मतलब आगे का तो प्रोसेस फास्ट है, तो वो कह रहे हैं कि जितना यहाँ दे दोगे ये तो फटाक से हम कन्वर्ट कर देंगे, बट यहाँ पे रॉ मटेरियल ही फास्ट आ रहा है और यहाँ पे रॉ मटेरियल धीरे धीरे आ रहा है, तो ऑब्वियसली क्या होगा, ये प्रोडक्ट आपका ज्यादा बन जाएगा, ये कम बन जाएगा, ठीक है। सो दैट इज वाई इट इज सॉर्ट ऑफ रिकमेंडेड फ्रॉम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू दैट यू दो शुड अंडरस्टैंड द मार्कोनिकोव्स रूल, अप्रिशिएट हिम, रिस्पेक्ट द साइंटिस्ट, बट एट द सेम टाइम यू शुड ऑल्सो पुट अ कॉशन टू इट, ठीक है। वाई? बिकॉज मार्कोनिकोव्स रूल केम फॉर ऑल दी जेनरिक केसेस, अगर हम सारे मतलब मोस्टली अगर हम जेनरिक एल्कीन्स की बात करें तो सब ये ठीक है, लेकिन अगर मान लो मैं यहां पर इस हाइड्रोजन की जगह इफ आई पुट अ बेंजीन हेयर, ठीक है, तो थिंग्स वुड चेंज, राइट, क्योंकि अब क्या होगा, बेंजीन है भाई, यहां तो रेजोनेंस हो रही है अच्छे से बहुत, राइट, तो थिंग्स कैन चेंज एंड इट डज चेंज, तो दैट काफी बार इसलिए क्वेश्चन ऐसे होते हैं जहां पे आप मार्कोनिकोव रूल लगा के बनाओगे कि ये मेजर प्रोडक्ट है और एक्चुअली में वो नहीं होगा, दूसरा हो जाएगा। इनफैक्ट परोक्साइड इफेक्ट में भी है, परोक्साइड इफेक्ट में खैर दूसरा एक कॉन्सेप्ट ये भी है कि आपकी रिएक्शन का मैकेनिज्म बदल जाता है, पहले बी आर रेडिकल अटैक करता है फिर एच रेडिकल, ठीक है, तो वहां पे इसलिए क्या होता है कि आपका रिडिटरमाइनिंग स्टेप में बी आर रेडिकल पहले जा रहा है, तो ब्रोमीन पहले ऐड हो रहा है फिर बाद में एच हो रहा है, इसलिए इट गोज द अदर वे अराउंड, ठीक है।
और वहां पे इंटरमीडिएट भी आपका रेडिकल है, कार्बन फ्री रेडिकल, इट्स नॉट कार्बोकैटायन. तो उसके ऑल द दोनों के स्टेबिलिटी के फैक्टर सिमिलर से हैं, बट लेकिन ये कॉन्सेप्ट है. ठीक है, तो इफ यू अंडरस्टैंड दीज थिंग्स फ्रॉम केमिकल काइनेटिक्स एंड ट्राई एंड इम्पोज देम ऑन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, आपको बहुत लॉजिकल सा लगेगा सब कुछ, अदरवाइज यू विल कीप क्रैमिंग. तो ये ओवरऑल आइडिया है. सेम यही चीज SN1 SN2 में होती है. ठीक है, ये बेसिकली अगर मैं जैसे क्विक अगर आपको आइडिया दूं, ये बेटा इस अच्छा है. ऑल दो हमने SN1 SN2 पढ़ा नहीं है, बट मैं आपको एक क्विक इसी का कोरिलेशन वहां पे समझा सकता हूं. ठीक है, सॉरी, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट क्या है कि आपके पास एक मॉलिक्यूल है विच इज यूजली कॉल्ड सबस्ट्रेट. ठीक है, एंड दिस एल इज रिप्रेजेंटिंग अ लीविंग ग्रुप. ठीक है, एंड यू हैव अ न्यूक्लियोफाइल. So this nucleophile comes attack at the carbon attached to the leaving group. The leaving group leaves, and there is a substitution which happens. कि ये आया और ये चला गया. ठीक है, और क्योंकि ये substitution nucleophile करा रहा है तो it will be nucleophilic substitution. अगर ये electrophile करा होता तो electrophilic substitution जाता, right? अगर ये aliphatic compound पे हो रहा है तो हम इसको aliphatic nucleophilic substitution भी बोल सकते हैं, या फिर अगर नहीं बोल रहे हैं तो by default it means कि aliphatic की बात चल रही है. लेकिन अगर ये फॉर एग्जाम्पल बेंजीन रिंग है, एरोमैटिक कंपाउंड, तो क्या होगा? एरोमैटिक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, इट विल बिकम SNAR. ठीक है, और सिमिलरली इन केस ऑफ इलेक्ट्रोफाइल, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमैटिक सब्स्टिट्यूशन, जो कि आपने पढ़ा होगा पहले. ठीक है, तो कमिंग बैक टू दिस नाउ, अब SN1 SN2 में क्या मैकेनिज्म का डिफरेंस है? ठीक है, कॉन्सेप्ट सेम है कि न्यूक्लियोफाइल आएगा और लिविंग ग्रुप को सब्स्टिट्यूट कर देगा, दैट्स इट. SN1 में भी हो रहा है, SN2 में भी यही हो रहा है इन टोटैलिटी. डिफरेंस इनके मैकेनिज्म में है, विच इज, ये नोट करने की जरूरत है, यू वुड बी स्टडिंग एवरीथिंग, आई एम जस्ट गिविंग यू अ पर्सपेक्टिव, आई एम जस्ट ट्राइंग टू क्रिएट अ फ्रेम इन योर हेड ऑन विच यू कैन मतलब ऑल एक्सेप्ट और रिसीव ऑल दीज इन्फॉर्मेशन इन मोस्ट एफिशिएंट मैनर. तो ये मेरे पास एक सब्सट्रेट है जिसपे एक न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है. ठीक है, इवेंचुअली दिस इज वट वी विल गेट इन बोथ द केसेस. When it will be SN2, it would be a one-step process. एक ही स्टेप में होगा. तो एलिमेंट्री रिएक्शन, दिस इज द केस ऑफ SN2. इन केस ऑफ SN1, पहले आपका कार्बोकैटायन बनता है, लिविंग ग्रुप निकल जाता है. तो मैं लिख रहा हूँ -L-, ठीक है ना, कि लिविंग ग्रुप निकला इसमें से एंड आपका ये बन गया. और यहाँ पे मैं इसको ऐसे बना देता हूँ, लेट मी जस्ट पुट इट दिस वे. ठीक है, ये माइनस अभी हटा देते हैं, ये तो माइनस ही आएगा. राइट, तो ये न्यूक्लियोफाइल आपका यहाँ पे माइनस ले लो. ठीक है, ये आया, यहाँ पे चला गया, एंड देन इसके बाद न्यूक्लियोफाइल ने इस पर अटैक किया, ही हो गया. तो ये तो ऑब्वियसली आयनिक रिएक्शन जैसा है, तो ये देख के समझ में आ रहा है फास्ट होएगा. और यहाँ पर क्या हो रहा है, सिर्फ बॉन्ड ब्रेक कर रहे हैं. बॉन्ड ब्रेक करके भी क्या हो रहा है,
आइंस क्रिएट हो रहे हैं तो हेट्रोलिटिकली बॉन्ड ब्रेक कर रहा है तो ऑब्वियसली काफ़ी एनर्जी कंज्यूम हुई होगी, तो ये प्रोसेस तो डेफिनेटली स्लो होएगा। तो ये आपका ये पूरा ये वाला स्टेप जो है दिस इज SN1, ठीक है। अब जब आपने एक सब्सट्रेट लिया, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अल्काइल हैलाइड, और आपने एक न्यूक्लियोफाइल लिया, जैसे मान लेते हैं ये कोई भी अल्काइल हैलाइड है RX, और आपका न्यूक्लियोफाइल है OH माइनस फॉर एग्जाम्पल, तो क्या होगा, OH माइनस ये घटेगा, X माइनस निकल जाएगा, एंड वट यू वुड गेट इज अल्कोहल। तो अल्काइल हैलाइड से अल्कोहल बन गया, सिंपल, ठीक है। कहाँ से? एक्सपोज कर दिया, मतलब ये तो लिखा है मैंने पेन पेपर पे, क्या फर्क पड़ रहा है? क्या ये तो अभी लिखा है ना, अटैक थोड़ा ना करा रहा हूँ, ठीक है। तो अब बेसिकली क्या हो रहा है कि जैसे ही आपने कंटेनर में ये सब्सट्रेट को डाला प्लस न्यूक्लियोफाइल को डाला, तो दे डोंट नो कि भाई ऐसा होना है कि हम उनको कह के भेज रहे हैं कि SN1 से रिएक्ट करना, SN2 से करना बिल्कुल मत, ठीक है, या फिर हम उनको बोल रहे हैं कि SN2 से करना, SN1 से करना। तो क्या होता है, हमारे दिमाग में ना कन्फ्यूजन हो रहा होता है कि यार पता नहीं क्या, कभी SN2 से होता है, कभी SN1 से होता है। रियलिटी ये है कि दोनों से हमेशा होता है, ये भी होएगा और ये भी होएगा, लेकिन कंडीशंस डिटरमाइन करेंगी कि किस की कौन सी, जो जो जिस भी कंडीशन में आप रिएक्शन करा रहे हो, इंक्लूडिंग इनका कैसा नेचर है, न्यूक्लियोफाइल कैसा है, सॉल्वेंट कैसा है, टेम्परेचर कैसा है, इन सारी चीज़ें कुल मिला के दे वुड बी डिफाइनिंग कि ये फेवर्ड होगा कि ये फेवर्ड होगा। तो वो राइट, तो आपकी जो कंडीशंस होंगी सारी चीज़ें, मतलब ओवरऑल पूरे सर्कमस्टेंसेस किसी एक को ज़्यादा फेवर कर रहे होंगे और किसी एक को कम, तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, जो ज़्यादा फेवर हो रहा होगा उसका प्रोडक्ट ज़्यादा बन जाएगा, जो कम फेवर होगा उसका प्रोडक्ट कम बन जाएगा। तो हम ये बोलते हैं कि यार दिस रिएक्शन इज एक्चुअली SN2 फेवर्ड, ठीक है, या फिर हम सिंपली बोलते हैं कि SN2 से हो रही है क्योंकि हमने जो जिससे कम बन रहा है उसको इग्नोर कर दिया। सेम ऐसे ही हो रहा है कि अगर मान लेते हैं SN1 के फैक्टर ज़्यादा फेवर कर रहे हैं इन कंपैरिजन टू SN2, तो ठीक है। अब अगेन, अब ये कैसे पता करूं कि फेवर कर रहे हैं, इनसे पूछेंगे थोड़ी ना, अच्छा लग रहा है ना सब, है ना। तो फेवर करने का कॉन्सेप्ट कैसे देखते हैं हम लोग, अब यहाँ पर ज़्यादा और प्रोडक्ट कम प्रोडक्ट बनने का कॉन्सेप्ट किस पे आएगा, स्पीड पे। तो हमें बस ये चेक करना है कि रेट ऑफ SN1 ज़्यादा है या रेट ऑफ SN2 ज़्यादा है, जो रेट वाले फैक्टर्स हैं अपने, ठीक है। अब किस पे डिपेंड करेगा, इनके रेट डिमांडिंग स्टेप पे, इसका तो एक ही स्टेप है विच इज ये, ठीक है, इसका कौन सा, ये वाला है। तो अब हमें इन स्टेप्स को अच्छे से ऑब्जर्व करना होगा कि इन ये स्टेप्स कब फास्ट और कब स्लो हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि एक जस्ट एक अगेन छोटा सा आइडिया दे रहा हूँ, विच अज्यूमिंग कि दैट आपने एक बार स्कूल में थोड़ा सा ये पढ़ा हुआ है इस ये सोच के। तो अब जैसे इसमें क्या होता है कि फॉर एग्जाम्पल मैंने स्टार्टिंग में एग्जाम्पल दिया था कि भाई ये मेरे पास मान लेते हैं मिथाइल क्लोराइड है और OH माइनस में इस पे अटैक किया, ठीक है, ट्रांजिशन स्टेट समझाने के लिए मैं जब बता रहा था इसको। तो क्या होगा, ये अटैक करेगा, ये यहाँ से निकलेगा, विच मीन्स कि इसका बॉन्ड बन रहा होगा, इसका बॉन्ड टूट रहा होगा। तो जब ट्रांजिशन स्टेट क्रिएट होगी SN2 में, तो एक कार्बन के अराउंड 5 पार्टिकल हैं, ठीक है, कार्बन के अराउंड, और कार्बन एक्चुअली एक बहुत छोटा एटम है, तो ऑब्वियसली क्या है, ओवरक्राउडिंग हो रखी है, यानी कि ये आपस में एक दूसरे को स्टेरिक रिपल्शन प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इसको, इस ओवरऑल कॉन्सेप्ट को स्टेरिक क्राउडिंग बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब यहाँ पर, और इसकी जो ज्योमेट्री होती है वो ट्राइगनल बाईपिरामिडल होती है, तो ये तीनों एक ट्राइगनल प्लेन में होंगे, सो दीज थ्री विल बी इन आर ट्राइगनल प्लानर प्लेन, ठीक है, नॉर्मल अपना ट्राइंगल बन रहा है फॉर एग्जाम्पल, और ये जैसे इस तरह से होगा। सो कार्बन के अराउंड जो भी तीन पार्टिकल होंगे दे वुड अलाइन देमसेल्व्स इन ट्राइगनल प्लानर प्लेन। एक्चुअली कार्बन की इस टाइम पे ज्योमेट्री ट्रांजिशन स्टेट में sp2 हो जाती है, हाइब्रिडाइजेशन इज sp2 और ज्योमेट्री इज ट्राइगनल। तो एक इनको हम काउंट नहीं करते, तो sp3d नहीं बोल सकते क्योंकि डी वैसे भी नहीं है, बट शेप वही वाली आ रही है sp3d वाली, कि यहाँ से ये न्यूक्लियोफाइल आपका अटैच हो रहा है और यहाँ से लिविंग ग्रुप निकल रहा है। तो कार्बन के अराउंड ये 5 ग्रुप्स ऑब्वियसली एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं और ओवरक्राउडिंग क्रिएट कर रहे हैं, दैट इज मेकिंग दिस ट्रांजिशन स्टेट वेरी पेनफुल और अनस्टेबल और हायर पोटेंशियल एनर्जी। अब हाइड्रोजन तो छोटा एटम है, मान लो मैंने इसकी जगह CH3 लगा दिया, मैंने यहाँ पर भी एक CH3 लगा दिया या यहाँ पर एक बेंजीन रिंग लगा दी, तो क्या होएगा, ये तो और भी ज़्यादा क्राउडिंग हो गई, यानी कि और अनस्टेबल हो गया, विच मीन्स कि ये कार्बन का डिग्री जितना बढ़ता जाएगा, अगर ये टर्शरी है इसका मतलब कम हाइड्रोजन है इसके अराउंड और बड़े ग्रुप ज़्यादा है,
है ना, एटलीस्ट यानी कि तीन कार्बन से अटैच्ड है, वो कार्बन फर्दर किससे अटैच है वो भी एक अलग केस है, मिनिमम सी एच थ्री तो होएगा ही होएगा, है ना। तो अगर ये सेकेंडरी है तो ऑब्वियसली कम कार्बन से अटैच्ड है, हाइड्रोजन ज़्यादा है, प्राइमरी है तो सिर्फ हाइड्रोजन है। तो जितना कम इसके आसपास क्राउडिंग होगी उतना ये स्टेट ज़्यादा स्टेबल होगी, और उतना ही ये इसका मतलब ट्रांजिशन स्टेट की एनर्जी कम होगी, यानी कि स्पीड फास्ट होगी, विच मीन्स ये रेट आरडीएस फास्ट होगा, यानी कि इससे प्रोडक्ट बनने के चांसेस ज़्यादा होंगे। इसलिए हम बोलते हैं 1 डिग्री अल्काइल हैलाइड, 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड और 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड। ये ज्यादा स्टेबल है, ये कम स्टेबल है, ये और भी कम स्टेबल है, तो रिक्वायरमेंट चेंज हो गई, ठीक है ना। क्लियर? मतलब इट्स एज सिंपल एज कि जैसे अगर फॉर एग्जाम्पल अगर थोड़ा ऑन फिलोसफिकल नोट अगर मैं इसको कोरिलेट करूँ तो लेट्स अस्सुम कि हम सब एक क्लास में पहुंचे और सारे बच्चे एक जैसे हैं, या थोड़े थोड़े डिफरेंट भी हैं अपने, ऑब्वियसली दे आर यूनिक एंड देर रीचिंग देर ट्राइंग टू रीच थ्रू से मतलब टू सेम गोल एंड थ्रू सिमिलर प्रोसेस, इफ नॉट सेम देन सिमिलर प्रोसेस एग्जैक्टली, बट नॉट एवरीबडी वुड फील द सेम ट्रांजिशन और सेम पेन, सम वुड फील मोर सम वुड फील लेस। अब ऑब्वियसली आपका वो तो डिजायर ज्यादा है कि कम है, वो डिफरेंट है कि पे मतलब उससे कम होने की, बट दैट वुड ऑल्सो डिपेंड कि आप जा कौन से पाथ से रहे हो, ठीक है। तो ये जैसे दिस इज वन ऑफ द फैक्टर विच यू फिगर्ड आउट इन दिस केस कि यार SN2 में ओवरक्राउडिंग से देखना है, ठीक है। SN1 में ओवरक्राउडिंग का फैक्टर नहीं है क्योंकि SN1 के अंदर आपका ट्रांजिशन स्टेट क्या है कि यार जो कार्बन का कंपाउंड है इसका और लिविंग ग्रुप का बॉन्ड टूटता है और कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाता है, तो एनीथिंग विच कैन स्टेबलाइज दिस कार्बन वुड बी फेवरिंग। तो यानी कि अगर मैं यहां पर CH3 लगा दूं 3 तो ये तो काफी स्टेबल हो जाएगा, यानी कि टर्शियरी में ये ज्यादा फेवर्ड होगा, सेकेंडरी में कम और प्राइमरी में और भी कम, क्योंकि कम स्टेबल कर पा रहे हो। तो दिस इज अ बेसिक थिंग जो मैं बता रहा हूँ, उसके अलावा फिर बहुत सारे और छोटे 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 आप फैक्टर ऐड करते चले जाते हो कि न्यूक्लियोफाइल स्ट्रांग है वीक है, या फिर फॉर एग्जाम्पल सॉल्वेंट की पोलैरिटी और सॉल्वेंट भी फिर पोलर पोलैरिटी में पोलर प्रोटिक है कि पोलर अप्रोटिक है एंड ऑल दोज फैक्टर्स वुड कम इन टू प्ले। अगर यहाँ पे ये स्टेबलाइज नहीं हो पा रहा होगा तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी, यानी कि इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी एक्टिवेशन एनर्जी की एंड देयर बाय इसकी स्पीड स्लो हो जाएगी। नहीं, इसका स्टेरिक इफेक्ट हम देख ही नहीं रहे ना, क्योंकि नॉर्मल कार्बन टेट्राहेड्रल स्टेट में है ना, यहाँ पे टेट्राहेड्रल स्टेट में कार्बन के अराउंड क्राउडिंग में इतना प्रॉब्लम नहीं आता। यहाँ पे क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर वो टेट्राहेड्रल में नहीं, वो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ज्योमेट्री में आ चुका है, जिसकी वजह से आपस में स्टेरिक क्राउडिंग फील हो रही है क्योंकि बॉन्ड एंगल कम हो गया ना। देखो आप सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जब आप टेट्राहेड्रल पोजीशन पे हैं ग्रुप्स तो दे आर रिलेटिव टू ईच अदर एट एन एंगल ऑफ रफली 109 डिग्री, है ना। जब लेकिन ये ट्राइगोनल पिरामिडल शेप में आ रहे हैं, ये ट्राइगोनल बाइपिरामिडल शेप, एक पिरामिडल ही मान लो, तो दे आर एट एन एंगल ऑफ 90 डिग्री एंड जितना वो क्लोज आएंगे ऑब्वियसली उतना उनके इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड आपस में एक दूसरे को मतलब टच करने लग जाएंगे, रिपेल करेंगे, तो आपस में रिपल्शन होगी, क्योंकि हम तो बॉन्ड बनाने लिए लेकिन रैंडमली चिपक रहा है तो उसको बोलेंगे दूर होए, और फिर वो दूर होने में क्या होगा, इम्पैक्ट इस पे आएगा जिसके अराउंड ये सारी चीजें हो रही हैं, ठीक है। गॉट इट? तो ये पर्सपेक्टिव समझ में आ गया जो अभी तक हमने पढ़ा है कि हाउ दैट वुड बी इम्प्लाइड हियर। ठीक है, नाउ कमिंग टू द टू सेट ऑफ रिएक्शंस विच विल बी स्टडिंग, सब्स्टिट्यूशन एंड एलिमिनेशन, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन तो हमें क्लियर अभी हमने पढ़ा है, आई थिंक दिस इज क्लियर फॉर टू अस एंड व्हाट्स एलिमिनेशन, ओके क्या रिमूव हो रहा है, ठीक है। तो मान लेते मेरे पास एक सब्सटेंस है जिसमें कुछ दो चीजें हैं, ठीक है, और इसमें से ये दोनों हट जाते हैं, ऑब्वियसली हट जाएंगे तो कार्बन अपनी तो टेट्रावेलेंसी स्टेबलाइज करेगा, तो ये ऑर्बिटल जो बचेंगे जिसमें एक के पास हो सकता है इलेक्ट्रॉन, जैसे लेट्स अज्यूम दैट दिस ए वेंट एज ए माइनस
एंड दिस बी फॉर एग्जाम्पल वेंट एज बी प्लस, तो इसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आएगी और इसके पास खाली ऑर्बिटल है, तो ये दोनों आपस में पाई बॉन्ड बना लेंगे, तो ये फॉर्म हो गया, ठीक है, माइनस ए माइनस माइनस बी प्लस, यानी कि ये दो चीजें निकली एंड ये बन गया एलिमिनेशन में, यानी कि कोई ऐड नहीं हो रहा, इट्स ओनली सम सब्ट्रैक्शन विच इज हैपनिंग. तो सम पार्ट ऑफ द मेन मॉलिक्यूल इज डिटैच्ड एट लीस्ट फॉर मतलब फॉर दिस रिएक्शन फॉर एवर, तो दिस इज कॉल्ड एलिमिनेशन. ठीक है, अब एलिमिनेशन में तीन तरह के प्राइमरली एलिमिनेशन होते हैं इन टर्म्स ऑफ पोजिशन ऑफ दीज ग्रुप्स. तो अगर मान लेते हैं मेरे पास एक कार्बन है जिस पे ये ए और बी एक ही कार्बन पे लगे हुए हैं जो ये जाएंगे ग्रुप, ठीक है, तो इसी ए पे से एक यहां से गया, मतलब एक किसी जो भी प्रोसेस हो रहा है, आई एम नॉट कंसर्न व्हाट इज दैट प्रोसेस, बट अगर एक ही कार्बन पे से ये चला गया तो दिस इज कॉल्ड वन वन एलिमिनेशन. सो वन एक वन रिप्रेजेंट कर रहा है एक एक की पोजीशन को, एक वन रिप्रेजेंट कर रहा है दूसरे की पोजीशन को, एक्चुअली दोनों की सेम है, एंड क्योंकि यही कार्बन आपका प्राइम अल्फा कार्बन भी है तो इसलिए अल्फा एलिमिनेशन भी बोलते हैं इसको. ठीक है, सिमिलरली अगर ये नोट कर लिया, इसमें चेंज कर दो, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अब मेरे पास ये जो ए और बी हैं, ये एडजेसेंट कार्बन पे हैं, ठीक है, तो लेट्स अज्यूम दैट दिस इज कार्बन वन एंड दिस इज कार्बन टू, यहां से ए निकला यहां से बी निकला, तो इट वुड बिकम वन टू एलिमिनेशन, और अगर अल्फा बीटा से देखेंगे तो ये अल्फा एक बीटा, तो दिस इज कॉल्ड बीटा एलिमिनेशन. ठीक है, तो ये क्लियर हो गया. अगर तीसरा थर्ड केस इज सिंपल कि अगर ये दूर है, मतलब ऑफन इसको आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, वन और एन, फॉर एग्जांपल ए और लेट्स सपोज बी यहां पर है, तो यहां से ए गया यहां से बी गया, तो दिस वुड बी वन फोर, तो यानी कि वन वन के अलावा बाकी सारे केसेस को आप जनरली वन एन बोल देते हो. ये वाला बीटा रहेगा, बाकी चेंज हो जाएंगे, जैसे अगर ये इस केस में दिस विल बी डेल्टा, ठीक है, बट ऑफन आपका जो अगर मैं कहूँ तो जो आप एलिमिनेशन पढ़ोगे ईवन ए टू या ईवन सी बी, दे आर एक्चुअली बीटा एलिमिनेशन और वन टू एलिमिनेशन, एडजेसेंट कार्बन पे से एलिमिनेशन हो रहा है. ठीक है, कुछ मैकेनिज्म्स में वन वन होता है जहाँ पे जैसे कार्बीन फॉर्म होता है, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास क्लोरोफॉर्म है सी एच सी एल थ्री, ठीक है, और मैंने एक स्ट्रॉन्ग बेस ले लिया क्योंकि क्लोरीन तीनों इससे इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं, कार्बन पे इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी होगी, कार्बन अपना गुस्सा हाइड्रोजन पे निकालेगा, तो ये हाइड्रोजन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी रख रहा होगा, ये इसको अगर यहाँ से पिक कर लेता है, ठीक है, इफ इट जस्ट एब्स्ट्रैक्ट दिस प्रोटॉन, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एकदम से कार्बन पे बढ़ेगी, जिससे कार्बन किसी एक क्लोरीन को अगर पुश करेगा तो वन ऑफ द क्लोरीन कैन टेक एन एडवांटेज ऑफ दैट सिचुएशन, कि अच्छा एकदम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ी, हम तो वैसे भी खींच रहे थे, एक काम करते लेके भाग जाता हूँ, तो इट वुड लीव, तो यहां से क्या हुआ, एक ही पे से दो पार्ट ये निकले, तो ये क्या हुआ, वन वन एलिमिनेशन, इट वुड फॉर्म अ कार्बीन डाइक्लोरोकार्बीन. ठीक है, तो ये एक स्टेप, ये रिएक्शन, नाउ वी नो कि एलिमिनेशन क्या है और सब्स्टिट्यूशन क्या है, बेसिक बेसिक. ठीक है, इन दोनों के अंदर जो कुछ तीन चीज़ें काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले कर रही होंगी, एक का नाम है बेस, एक का नाम है न्यूक्लियोफाइल, और एक का नाम है लीविंग ग्रुप. तो बिफोर वी एक्चुअली हेड ऑन टू अंडरस्टैंडिंग की भाई SN1 में ही हो गया, टू में ही हो गया, और ये टर्म हम बार बार यूज करे जा रहे हैं इंटरचेंजेबली, एक बार ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये टर्म, ये जो नाम हम ले रहे हैं, ये क्या चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वट एग्जैक्टली इज अ बेस, वट एग्जैक्टली इज अ न्यूक्लियोफाइल, और वट एग्जैक्टली इज अ लीविंग ग्रुप, कोई आइडिया है, कोई बता सकता है थोड़ा सा भी इसके बारे में, तीनों, हाँ मतलब जो भी आपको इन तीनों में से जो जिसके पास इलेक्ट्रॉन्स हैं वो न्यूक्लियोफाइल है, इलेक्ट्रॉन्स सबके पास होते हैं,
अच्छा एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स है, मतलब टेंडेंसी टू डोनेट इलेक्ट्रॉन. ओके ठीक है. ठीक है. ओके ठीक है. तो देखो अरे एसिड बेस वाली तीन प्राइमरली थ्योरी है ना, अभी लिविंग ग्रुप को छोड़ देते हैं. तो मैं पहले तुम्हें बेस से समझा देता हूँ क्या होता है. ठीक है क्विकली, अरिनियस की थ्योरी एक, तो लुइस एंड लॉरी ब्रॉन्सेड है ना, जो भी है. ठीक है फॉरगेट दैट. ठीक है आई होप दे वुड नॉट माइंड. सो नाउ अरिनियस की थ्योरी इज सेज दैट कि एसिड्स वो हैं जो पानी में डालने पर H प्लस प्रोड्यूस करते हैं. बाद में थोड़ा सा रिफाइन कर दिया, H3O प्लस कर दिया, जब हमें पता चला कि H प्लस खाली रह नहीं पाएगा. इट वुड ऑलवेज बी स्टक टू सम मॉलिक्यूल या उससे कूदता रहेगा यहाँ वहाँ. बट कभी भी इंस्टेंट पे देखोगे तो यू वुड फाइंड हाइड्रोनियमाइन नॉट H प्लस आइन एज अ इंडिविजुअल. ठीक है एंड तो हमने चेंज कर दिया, हमने कहा कि कोई भी सब्सटेंस अगर पानी में डालने पर हाइड्रोनियम आयन प्रोड्यूस करता है तो वो अरिनियस एसिड है, और अगर वो पानी में डालने पे OH- माइनस आयन्स प्रोड्यूस करता है हाइड्रोक्सिल आयन्स, तो इट इज़ अ अरिनियस बेस. नाउ लुईस की थ्योरी इज डिफरेंट एंड लॉरी ब्रॉन्सेड की थ्योरी इज डिफरेंट. क्या है अब, चलो लुईस वाला बता देते हैं. लुईस वाला थ्योरी क्या है? ठीक है सो लुईस कह रहे हैं कि यार बेसिकली लेट्स अज्यूम जैसे NH3 और BF3 का रिएक्शन हो रहा है. ठीक है स्टैंड वेरी टिपिकल एग्जांपल ऑफ दिस केस कि बोरोन के पास वैकेंट ऑर्बिटल है और नाइट्रोजन के पास एक ऑर्बिटल है जिस लोन पेयर है, तो इट कैन डोनेट इट टू दिस बोरोन एंड फॉर्म अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बिटवीन इट. ठीक है तो इलेक्ट्रॉन पेयर इसने डोनेट करा तो ये क्या हो गया? बेस. और ये क्या हो गया? एसिड. जैसे इलेक्ट्रॉन पेयर तो सिंपल, तो लुईस के हिसाब से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर इज अ बेस और इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्टर इज अ एसिड इररेस्पेक्टिव ऑफ द मीडियम. पानी में हो रही है रिएक्शन, हवा में हो रही है, कोई मतलब नहीं है. ठीक है ब्रॉन्सेड के हिसाब से क्या है? सिमिलर स्टफ है इररेस्पेक्टिव ऑफ द मीडियम, बट स्टोरी इज रिलेटेड टू प्रोटॉन. ठीक है द वन हु एक्सेप्ट्स अ प्रोटॉन इज अ बेस. अगर ये प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है तो ये बेस है, अगर ये प्रोटॉन डोनेट करता है तो ये एसिड है. ठीक है तो एवरीथिंग टर्न आउट अराउंड प्रोटॉन. तो बेसिकली दो चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि सेम ही चीजों को लोगों ने अलग अलग डेफिनेशन दी है, अलग अलग केसेस को लोगों ने अलग अलग डेफिनेशन दी है, जिसमें से कुछ केसेस कॉमन भी हो सकते हैं और कुछ केसेस एकदम एक्सक्लूसिव हो सकते हैं. राइट कि ये जैसे ये वाला केस इज नॉट एट ऑल रिलेटेड विद अरिनियस, बट पानी में डालोगे तो इट विल सीम लाइक टू बी जैसे कि ये अमोनियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा पानी में डालते ही, ये बोरिक एसिड बन जाएगा और रिएक्शन सिमिलर सी हो रही होगी जो अरिनियस में नॉर्मली होती है. ठीक है लेकिन what I mean to say कि हवा में जब हो रही होगी तो अरिनियस की थ्योरी से एक्सप्लेन नहीं कर सकती कौन एसिड है कौन बेस है, बट लुईस की थ्योरी कर सकती है एंड ब्रॉन्सेड की थ्योरी भी नहीं कर सकती क्योंकि यहाँ पे प्रोटॉन इन्वॉल्व नहीं है. तो दीज गाइज आर कवरिंग डिफरेंट केसेस एंड ऑब्वियसली डिफरेंट एरा में दे हैड डिफरेंट अंडरस्टैंडिंग ऑफ थिंग्स. नाउ तो अरिनियस वाली चीज तो आपकी मान के चलो ऑर्गेनिक में कहीं हम बात ही नहीं करते. हो सकता है भैया मैंने कार्बोक्सिलिक एसिड को पानी में डाला, H+ आ गया, H2+ आ गया, तो कार्बोक्सिलिक एसिड इज अ अरिनियस एसिड. बट व्हेन आई टॉक अबाउट ऑर्गेनिक एसिड्स एंड बेसिस आई एम नॉट रेफरिंग टू अरिनियस थ्योरीज ऑफ एसिड बेसिस, क्योंकि ऑर्गेनिक में आपका कौन सा बेस है जो और OH- देता है? कोई भी नहीं. ठीक है तो वी एक्चुअली रेफर टू ब्रॉन्सेड थ्योरी ऑफ एसिड एंड बेसिस कि ऑर्गेनिक में एसिड्स वो हैं जो प्रोटॉन दे रहे हैं और बेस वो हैं जो प्रोटॉन एक्सेप्ट कर रहे हैं. आप बोलते हो ना कि भाई आपका फॉर एग्जाम्पल सॉरी NH2, सो एनिलीन इज अ बेस और पिरिडीन इज अ बेस. व्हाई? बिकॉज दे कैन एक्सेप्ट अ प्रोटॉन. ठीक है नॉट बिकॉज दे कैन गिव OH-. राइट सो कार्बोक्सिलिक एसिड इज एन एसिड बिकॉज इट कैन गिव H+, इट कैन डोनेट अ प्रोटॉन. राइट तो जो ऑर्गेनिक में एसिड बेस वाला कॉन्सेप्ट चल रहा है वो किसके हिसाब से चल रहा है? ब्रॉन्सेड थ्योरी से. ठीक है एरिनियस वाला कोई रिलेशन नहीं है.
नाउ अगर आप यहाँ पे देखो न्यूक्लियोफाइल एंड इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं. न्यूक्लियोफाइल इज अ सब्सटेंस मतलब बाय द नेम न्यूक्लियस लविंग एंड इलेक्ट्रॉन लविंग. न्यूक्लियस लविंग है तो इसका मतलब यानी कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसके ऊपर ज्यादा है एंड इट्स लुकिंग फॉर अ प्लेस वेयर इट कैन गो एंड डोनेट इट्स लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. इलेक्ट्रोफाइल इज द वन हु इज सीकिंग फॉर इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, और इलेक्ट्रॉन्स की ऑब्वियसली डेफिशिएंसी है. बट ये जो टेंडेंसी की बात हो रही है ये तो विल हो गया कि भाई मेरी इच्छा है कि मैं इलेक्ट्रॉन्स देना चाहता हूँ, मैं इलेक्ट्रॉन्स लेना चाहता हूँ. बट दे भी सकते हो भाई. मैं कह रहा हूँ मैं आई वॉन्ट टू डू लॉट ऑफ सोशल वर्क, आई वॉन्ट टू डू लॉट ऑफ डोनेशन स्टफ. पैसे हैं ठीक है, बात तो तब चलेगी ना, है ना, राइट. सिमिलरली कि भाई मैं लेना चाहता हूँ, ले भी सकते हो, बैंक अकाउंट है तुम्हारे पास. इट कुड बी एज सिंपल एज दैट, राइट. सो वट आई मीन टू से हेयर इज दैट विच गोज टू द अगेन बेसिक डेफिनेशन ऑफ दीज थिंग्स इज दैट यू शुड अंडरस्टैंड नॉट ओनली फ्रॉम द परस्पेक्टिव कि ये इलेक्ट्रॉन्स देना चाहता है, इलेक्ट्रॉन्स देना चाहता है. अगर इलेक्ट्रॉन दे सकता है देन इट्स अ न्यूक्लियोफाइल. अगर इलेक्ट्रॉन ले सकता है देन इट्स एन इलेक्ट्रोफाइल. फॉर एग्जाम्पल अभी जैसे मैंने ये आपको CCl2 वाला बताया था, डाइक्लोरोकार्बीन, ये न्यूक्लियोफाइल है या इलेक्ट्रोफाइल है? गलती से तुमने पहले सही बोला था. ठीक है, तो ऐसा लग रहा है कि इलेक्ट्रॉन पेयर पड़े तो देना ही चाहता होगा भाई. मेरे पास अगर मैं आज जेब में फॉर एग्जाम्पल 10,000 कैश लेके घूम रहा हूँ, उसका मतलब थोड़ा ना कि मैं बांटने के लिए घूम रहा हूँ. हो सकता है मैं एक्चुअली बैंक में जमा करा के आना है, मेरी EMI पीछे चल रही है, व्हाटएवर, मैं एक्चुअली लॉस में चल रहा हूँ आजकल. इट कुड बी जस्ट लाइक दैट, राइट. और अगर आप देखो तो यही स्टेट है. दिस कार्बन इज कनेक्टेड टू 2 chlorine atoms. ये एक इलेक्ट्रॉन पेयर है, इसके अराउंड कितने इलेक्ट्रॉन है? 6. तो ऑक्टेट कंप्लीट हो रहा है इसका? नहीं, इसके पास एक खाली ऑर्बिटल है, ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है. योर डाइक योर कार्बीन इज एक्चुअली इलेक्ट्रोफाइल, इट वुड बी एक्सेप्टिंग इलेक्ट्रॉन पेयर एंड इट हैज अ वैकेंट ऑर्बिटल इन विच इट कैन एक्सेप्ट अ इलेक्ट्रॉन पेयर. ठीक है, अब फॉर एग्जाम्पल Na+, ये इलेक्ट्रोफाइल होगा, लग ही रहा है देख के इलेक्ट्रॉनिक चार्ज डेफिशिएंसी है. बट क्या ये इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट कर सकता है? अगर करेगा तो क्या बन जाएगा? नहीं कर सकता ना. ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि वो हो सकता है कि नहीं. सिर्फ ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि टेंडेंसी है. तो ये जब भी आप चेक करो तो ये जरूर चेक करो. एंड नाउ जस्ट क्विकली कोरिलेटिंग इट, तो न्यूक्लियोफाइल्स कॉन्सेप्ट इज एक्चुअली related to Lewis base, Lewis theory of acid and bases, the electrophile is related to this. I would say, अगर मैं थोड़ा higher level of chemistry बनाऊँ तो 100% correlation नहीं है, इनके अंदर कुछ थोड़ा difference है. But in simple terms, at the level we are playing or we are trying to understand things in generic manner, you can kind of correlate. Nucleophile simply means Lewis base, and electrophile would be nothing but a similar to Lewis acid, which means कि वही जो lone pair electron lone pair donate कर सकता है किसी को और कर रहा है. That's a nucleophile and electrophile is जो करने की मतलब इलेक्ट्रॉन पे एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखता है बट एट द सेम टाइम कर भी सकता है. ठीक है, तो विल और कैपेबिलिटी दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं. ठीक है, तो ये चीज क्लियर हो गई. नाउ अब हम इनके डिफरेंस पे आते हैं, न्यूक्लियोफाइल और बेस के. अब इनमें डिफरेंस क्यों देखना है, मतलब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि अमोनिया जैसे सपोज मेरे पास है, इसके पास लोन पेयर है, अगर इसकी विसिनिटी में एक प्रोटॉन आता है तो ये एक्सेप्ट कर सकता है. द मोमेंट इट डज सो इट विल बिकम, कोई क्वेश्चन है क्या? सो द मोमेंट इट डज सो आई विल जस्ट रीराइट इट. ठीक है, इट विल बी अ बेस of what kind? नहीं नहीं, Bronsted लॉरी और वो उसके हिसाब से कौन सा लुइस बेस है कि Bronsted बेस है? इट्स अ Bronsted बेस, इट्स एक्सेप्टिंग अ प्रोटॉन. ठीक है, ऑर्गेनिक के हिसाब से ये सिर्फ बेस है, न्यूक्लियोफाइल नहीं है. ठीक है, NH3 is for example or let me just take this one.
ठीक है, तो यहाँ पे कार्बन है, कार्बोकैटाइन एक्चुअली आपके पास, और इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है, इसके पास लोन पेयर है, ये गया, इसने यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पेयर दिया और ये बन गया, ठीक है। तो इन दिस केस दिस इज अ लुईस बेस, हाँ, बट लेकिन उसको हम कवर नहीं करते क्योंकि यही दोनों में एक्चुअली लगता है ऐसा ओवरलैपिंग चीज है ना, क्योंकि सेम लोन पे डोनेट हो रहा है, बट द मोमेंट इट गोज टू प्रोटॉन तो इट बिकम्स द ब्रॉन्सेड वाला कैटेगरी, और द इफ इट इट्स नॉट गोइंग टू प्रोटॉन बट एनी अदर एटम तो इट बिकम्स द लुईस वाला कैटेगरी, ठीक है। तो इसी को हम लोग यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, न्यूक्लियोफाइल बोल रहे हैं। तो अब ये भूल जाते हैं लुईस और ब्रॉन्सेड, ठीक है, मतलब हमें तो पता ही है क्या होते हैं, कमिंग टू, क्योंकि ऑर्गेनिक वाला पार्ट समझना इंपॉर्टेंट है ना, बेस और न्यूक्लियोफाइल क्या है। तो इन अ वे अगर मेरे पास अमोनिया है तो दिस अमोनिया कैन एक्ट एज अ बेस इन टर्म्स ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कि प्रोटॉन एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखे, या फिर ये जाके किसी कार्बन पे अटैक कर दे। दूसरे एटम्स में प्राइमरली हाइड्रोजन पे तो अटैक करेगा नहीं, मतलब हाइड्रोजन पे करेगा तो वो ब्रेस हो जाएगा। न्यूक्लियोफाइल के टर्म्स पे कहाँ अटैक कर सकता है, किसी दूसरे कार्बन पे कर सकता है, ऑक्सीजन नाइट्रोजन गिने चुने ही एटम्स हैं ऑर्गेनिक में। तो लेट्स अज्यूम कि अगर वो कार्बन पे कभी भी कर रहा है तो बाय डिफॉल्ट इट विल बी अ न्यूक्लियोफाइल नॉट अ बेस। तो सेम स्पीशीज कैन फंक्शन एज अ बेस एंड कैन फंक्शन एज अ न्यूक्लियोफाइल, दैट इज व्हाई इट्स इंपॉर्टेंट टू नो देयर बिहेवियर, ठीक है। दोनों में एक चीज कॉमन है, देयर टेंडेंसी टू डोनेट लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, बट किसको डोनेट कर रहे हैं वो डिफरेंट है, यहाँ पे एस प्लस को कर रहे हैं और यहाँ पर किसी दूसरे एटम को कर रहे हैं। अब यहाँ पर ये बहुत सिंपल लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है कि अच्छा एच प्लस पड़ा हुआ था इसको दे दिया और ये पड़ा हुआ था इसको दे दिया, तो एक्चुअली ऐसा नहीं होता है, थोड़ा सा यहाँ पे काफी लड़ाई वड़ाई होती है। ये एच प्लस ऐसे पड़ा हुआ नहीं है, ये किसी कहीं से निकल के आ रहा है, मतलब बेसिकली इसने यहाँ से हाइड्रोजन उठाया है, इसको बोलते हैं एब्स्ट्रैक्शन ऑफ प्रोटॉन। तो बेस ने प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लिया, मतलब कहीं किसी मॉलिक्यूल में ये एसिडिक हाइड्रोजन था, मतलब ये हाइड्रोजन एच प्लस की फॉर्म में निकलने की टेंडेंसी रखता है, एंड इसने उस चीज को बस लेवरेज कर लिया। अगर ये किया तो मैं बोलूंगा ये बेस है, ठीक है। सिमिलरली यहां पे भी लेट्स अज्यूम प्लस नहीं है, लेकिन यहां पर फॉर एग्जांपल क्लोरीन है जिसकी वजह से कुछ डेल्टा प्लस है, तो अमोनिया ने कहा यार ये कार्बन परेशान है, क्यों ना मैं जाके इसे बात कर लेता हूं, मैं बोलता हूं कि यार मैं इलेक्ट्रॉन पेयर दे देता हूं क्लोरीन को, तुम भगा दो, इसने तुम्हें बहुत तंग किया हुआ है, ठीक है, और हम आपस में बॉन्ड बनाते हैं, मतलब लेट्स जस्ट चेंज द गेम, ठीक है। तो ये अब यहां पे जब ये अटैक कर रहा है तो इन दिस केस व्हाट इज हैपनिंग, इट इज एक्टिंग एज अ न्यूक्लियोफाइल, ठीक है, ये क्लियर हो गया। क्योंकि दोनों में एक चीज कॉमन है विच इज टेंडेंसी टू डोनेट अ लोन पेयर, बट कहां क्या हो रहा है, ये हाइड्रोजन को ही देगा हमेशा अगर वो बेस की तरह एक्ट कर रहा है, तो ऐसे कह लो अगर जब हाइड्रोजन को दे रहा है तो मैं बोलूंगा ये बेस है, और जब ये किसी और को दे रहा है तो मैं बोलूंगा न्यूक्लियोफाइल है, एज सिंपल एज दैट। आर डजंट रियली मीन अल्काइल, मतलब इसमें लेट्स अज्यूम कुछ कुछ और भी है विच इज सॉर्ट ऑफ हेल्पिंग दिस हाइड्रोजन टू बिकम एसिडिक, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया, इज इट गुड, ठीक है। तो हमें ये डिफरेंस समझ में आ गया कि बेस कौन है और न्यूक्लियोफाइल, मतलब बाय डेफिनेशन कैसे डिफर करते हैं। अब सेकेंड चीज विच इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड हियर इज विच इज क्विक वी कैन अंडरस्टैंड क्विकली इज दैट अगर मैं देखूँ तो मेरे को एक चीज तो बहुत प्यार से समझ में आ रही है कि अगर कोई चीज स्ट्रॉन्ग बेस है तो वो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल भी है, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग क्यों है, टेंडेंसी टू डोनेट लोन पेयर ज्यादा है, तो वो तो अगर हाइड्रोजन को देने के लिए ज्यादा है तो किसी और को देने के लिए भी ज्यादा होगी, ठीक है ना। तो इन दिस केस अगर मैं यानी कि नॉर्मली नोटिस करूं तो यूजुअली स्ट्रॉन्गर द बेस स्ट्रॉन्गर द न्यूक्लियोफाइल यूजुअली, बट अगेन यूजुअली बोल रहा हूं तो ऑब्वियसली इफ एंड बट हैं बहुत सारे, वो इफ एंड बट के ऊपर जैसे एक बहुत छोटा सा एग्जांपल ले सकते हैं, मान लो ये अमोनिया नहीं एनिलीन हो गया, और एनिलीन में भी मान लो इसमें यहां सी एस थ्री ग्रुप लगे हुए हैं, सेम चीज ये हो गई, अब प्रॉब्लम क्या है, अब प्रॉब्लम ये है कि टेंडेंसी अगेन सेम है, सेम ही मॉलिक्यूल है, यहां एच प्लस उठा रहा है, यहां पर ही उठा रहा है। अब एक छोटा सा हाइड्रोजन कोने से जाके निकालना इजी है भाई, ये इस वाले बड़े मॉलिक्यूल के पास ऐसे इसको ऐसे रख लो ताकि अगर आपको देखने में आसानी अगर रहे तो, कि इसके बस पास गया, यहां से अट्रैक्शन बिल्ड करा इससे और इसको बाहर की बाहर निकाल लिया, जबकि यहां जाकर अटैक करना वेयर इन देर आर सर्टेन मॉल, ये छोटे भी हो सकते हैं बड़े भी हो सकते हैं, लेट्स अज्यूम में भी छोटे ही हैं, इवन देन इट वुड बी डिफिकल्ट फॉर दिस मॉलिक्यूल टू गो एंड अटैक एट दिस कार्बन। तो क्या हुआ, ऑल्दो यहां पर ये अच्छा बेस है अभी भी,
बट ये अच्छा न्यूक्लियोफाइल नहीं बच रहा. तो एक सिंपल चीज क्या रखनी है, जब हम बोलते हैं कि स्ट्रॉन्गर द बेस स्ट्रॉन्गर बेटर द न्यूक्लियोफाइल, ये यूजली ट्रू है जब वो नॉर्मल साइजेस में है. अगर बल्की ग्रुप है, मतलब बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स हैं, तो ऑफन वो बेस तो फिर भी ठीक हो सकता है बट न्यूक्लियोफाइल वो अच्छा रह नहीं पाएगा चाहकर भी. मतलब यानी कि यहाँ पे टेंडेंसी उसकी कितनी भी ज्यादा हो बट प्रॉब्लम क्या है, वो कर नहीं पा रहा क्योंकि जब वो जाके अटैक कर रहा है तो बाकी जो उसके आसपास इतना बड़ा स्ट्रक्चर है वो स्टेरिक हिंड्रेंस या स्टेरिक क्राउडिंग में फंस गया. ठीक है, तो वो प्रोसेस हो नहीं पा रहा. राइट, विल बी है, कैपेबिलिटी कम है क्योंकि इसकी तो खुद की तो ठीक है लेकिन जिनके साथ एसोसिएटेड है दे आर सॉर्ट ऑफ रिस्ट्रिक्टिंग इट टू गो एन अटैक. तो इट विल बी, इट विल नॉट बी अ गुड न्यूक्लियोफाइल. सो वन थिंग विच वुड चेंज दिस स्टेटमेंट इज देयर साइज. ठीक है, the another thing which would change this statement is what, solvent. ठीक है, जहां पर ये behavior change होगा, I would come to that quickly. इरेज कर दो. ठीक है, अच्छा बिफोर वी मूव ऑन टू कि अब बाकी क्या केसेस होते हैं और कैसे वो सब देखते हैं, तो एक चीज जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो समझने के लिए कि हम ये कैसे, मतलब मैथमेटिकली कैसे पता लगाते हैं कि ये अच्छा बेस है या अच्छा न्यूक्लियोफाइल है. जैसे एक तो हो गया कि हमने सब्जेक्टिवली बता दिया, बट अगर मान लो मैं एक्सपेरिमेंट से प्रूव करके बताने दिस इज अ गुड बेस एंड दिस इज नॉट, सो हाउ वुड आई डू दैट, वो समझना इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे आपका ना एस्टिमेशन काफी आसान हो जाएगा जब आपको कंपैरिजन करना होगा. ठीक है, तब आप खाली अपनी फीलिंग पे नहीं कर रहे होगे, मतलब यू वुड हैव बेटर डेटा पॉइंट्स डू दैट. ठीक है, तो लेट्स अज्यूम मेरे पास एक बेस है बी माइनस एंड दिस इज एब्स्ट्रैक्टिंग अ प्रोटॉन. This is abstracting a proton. It is forming BH and then R minus आपका चला गया. ठीक है, got it? Now, अब इस केस में यहां पर ये ऐसा भी तो हो सकता है कि ये R minus जो है, ठीक है, ये यहां से हाइड्रोजन निकाल ले, ठीक है, और वापस से ये चीज बना दे. As simple as that. OH minus plus HCl. ये रिएक्शन हुई, इसने हाइड्रोजन निकाला, H2O बना या फिर HOH मान लो, Cl- ने H निकाला और ये बन गया. तो हर एसिड बेस वाली जो रिएक्शंस होती हैं ये रिवर्सिबल होती हैं और इसमें वही क्योंकि लॉरी ब्रॉन्स्टेड के हिसाब से चल रहा है तो कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर वाला कॉन्सेप्ट है. अगर ये बेस है तो ये उसका, हाँ बोलो. हाइड्रोजन बॉन्ड हो गया तो मतलब बॉन्ड पे डिपेंड करता है ना, ये प्रोडक्ट रिवर्स होगा या नहीं होगा, यहां से ये टूटेगा कि नहीं. हाँ हाँ, काफी सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा ऑब्वियसली, और मोर ओवर इनकी खुद की कैपेबिलिटी पे डिपेंड करेगा ये कितना कर सकते हैं कितना नहीं कर सकते. ये रिएक्शन तो हो ही रहा है आगे, मतलब नहीं मैं क्वेश्चन नहीं समझा, मतलब डू यू वांट टू से कि रिवर्सिबिलिटी मतलब पॉसिबल नहीं है, ये जनरल है और ये सही एकदम ट्रू है. फर्क क्या पड़ेगा कि क्या रिवर्सिबिलिटी उतनी ही होगी जितनी मतलब यानी कि रिवर्स रिएक्शन की टेंडेंसी उतनी ज्यादा ही होगी जितनी फॉरवर्ड की होगी या नहीं, जो कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिफाइन करता है. जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि इस रिएक्शन का रेट कांस्टेंट है Kf फॉरवर्ड का और बैकवर्ड का है Kb. अगर Kf इज हायर मच हायर देन Kb तो क्या होगा, ये बेसिकली इसको हम ऑफन ऐसे रिप्रेजेंट कर देते हैं जिसका मतलब क्या होता है कि फॉरवर्ड में जाने की टेंडेंसी बहुत ज्यादा है और बैकवर्ड में आने की कम है, या फिर इसी चीज को हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से डिफाइन करते हैं, विच इज द रेशियो ऑफ रेट कांस्टेंट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन बाय रेट कांस्टेंट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन. हायर द वैल्यू ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, हायर वुड बी द यील्ड. यानी कि आपने सोचा था 100% बनेगा बट 100% नहीं बना क्योंकि बैकवर्ड रिएक्शन जा रही है, बट लेकिन फॉरवर्ड
जितना डोमिनेट करेगी बैकवर्ड से उतना ज्यादा प्रोडक्शन हो जाएगा. तो 100 नहीं बना बट 80 बन गया विच इज गुड. एंड दैट 80 कुड बी कोरिलेटेड विद हायर वैल्यू ऑफ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट. एंड ये हायर कब होगा? जब ये ज्यादा होगा और ये कम होगा. ठीक है. और वैसे ही वाइस वर्सा, मतलब कि अगर मैं जो रिएक्शंस रिवर्सिबल ज्यादा होती हैं तो उनके केस में, जैसे फॉर एग्जांपल एचसीएल के केस में मान लो ये वैल्यू 10 की पावर 5 आ रही है, तो ऑब्वियस है आप क्या करते हो, आप कहते हैं ये तो बहुत ही कम हो रहा है, इसको उड़ा दो, देखने की जरूरत ही नहीं है. ठीक है. लेकिन जब ये चीज फॉर एग्जाम्पल एसिटिक एसिड के साथ हो रही है, ठीक है, तो अब क्या हो रहा है, यहां पर ये इससे एसपीएस निकाल रहा है, ये जा रहा है. इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है रफली 10^-5. बहुत छोटा नंबर है, बहुत ही छोटा नंबर है. इसका मतलब क्या होगा कि यार केएफ आपका केबी से बहुत छोटा है, यानी कि ये रिएक्शन रिवर्सिबल ज्यादा है, यानी कि बहुत कम प्रोडक्ट बनता है. ये मुश्किल से 5% भी नहीं बन रहा होगा, 1% भी नहीं बन रहा होगा, इनफैक्ट 5% भी ज्यादा बोल रहा हूं मैं. इट वोंट बी इवन 1% टू व्हाट इट शुड हैव फॉर्म्ड थ्योरेटिकली बिकॉज रिवर्सिबिलिटी इज वेरी हाई. ठीक है. इसलिए बोलते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट डिफाइंस द एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन, की रिएक्शन कितनी पूरी हो जाएगी. ये क्लियर हुआ. अब इससे बेस वाले कॉन्सेप्ट पे क्या बताना चाह रहा हूँ वो मैं बताता हूँ. अब इससे हम ये बोलते हैं कि यार इस रिएक्शन के हिसाब से, जैसे हमने ये तो पता है कॉन्जुगेट एसिड बेस थ्योरी वाला पार्ट, मैं उसको कवर नहीं, मतलब क्विकली बताता हूँ. ये तो पता है ना कि अगर आपका बेस स्ट्रांग है तो कॉन्जुगेट एसिड वीक होगा, अगर बेस वीक है तो कॉन्जुगेट एसिड स्ट्रांग होगा, सेम चीज. तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि OH माइनस जो है ये स्ट्रांग बेस है और ये आपका इसका कॉन्जुगेट एसिड वीक है. HCl एक स्ट्रांग एसिड है, Cl माइनस एक वीक बेस है. तो वीक बेस ऑफन स्ट्रांग, मतलब या उल्टा बोल देते हैं, स्ट्रांग बेस वीक बेस को इजिली रिप्लेस कर पा रहा है. यही चीज यहां पर हो रही है. तो ये रिवर्सिबिलिटी क्यों हो रही है, क्योंकि CH3CO- is a better base than OH- in this particular reaction. ये रिवर्सिबल ज्यादा हो रहा है. ठीक है ना. तो इट्स रिप्लेसिंग इट वन. नाउ कमिंग बैक टू दिस थिंग, ये मिटा दूं. तो फॉर एग्जांपल मेरे पास कोई ऑर्गेनिक एसिड है HA. दिस इज अ ऑर्गेनिक एसिड व्हिच कैन गिव प्रोटॉन. और मेरे पास एक बेस है, ऑर्गेनिक बेस है B माइनस. दिस बेस कैन एब्स्ट्रैक्ट अ प्रोटॉन और ये दे देगा A माइनस और HB. ठीक है. सेम थिंग कैन हैपन फ्रॉम द अदर साइड. नाउ हाउ वुड आई डिफाइन दिस बेस इज स्ट्रांग ऑन द बेसिस ऑफ कि यार ये रिएक्शन फॉरवर्ड में कितनी ज्यादा जा रही है, यानी कि इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट कितना ज्यादा है. Got it. तो higher the extent of reaction, stronger would be the base. तो bases को नापा जाता है basically उनके conjugate acid के pKa के through. कि basically जैसे for example यास HB जो है इसका pKa कितना होगा, या फिर इस base का pKb निकाल लो, either ways. तो you measure it through Ka and Kb. pKa के हिसाब से थोड़ा reverse काम करेगा कि Ka जितना ज़्यादा उतना strong acid है, यानी कि base उतना weak है. एंड तो यानी कि जो आपने इक्विलिब्रियम में पढ़ा था के ए के बी वाला कॉन्सेप्ट, वही यहाँ यूज होएगा. तो दिस व्हाट इज इंपॉर्टेंट हेयर टू अंडरस्टैंड कि बेस कैसे नापना है आपको इक्विलिब्रियम कॉन्सेप्ट वाले पर्सपेक्टिव से. लेकिन न्यूक्लियोफिलिसिटी में ऐसा नहीं हो रहा. न्यूक्लियोफिलिसिटी इज अ काइनेटिक फिनोमिना, विच मीन्स कि मैं कह रहा हूँ कि यार ये न्यूक्लियोफाइल जाके किसी स्टेट सबस्ट्रेट पे अटैक कर रहा है, तो इस रिएक्शन का रेट कॉन्स्टेंट जितना ज्यादा होगा, मतलब आई एम नॉट एट ऑल कंसर्न अबाउट दी बैकवर्ड रिएक्शन, आई एम ओनली कंसर्न अबाउट वन सिंगल, मतलब वन साइड ऑफ द रिएक्शन, कि ये कितना जल्दी जाके अटैक करता है. कैन वी कॉल बेसिस न्यूक्लियोफाइल? ओके. सो एक क्विक क्वेश्चन है केवीएम वाला, कैन वी कॉल बेस एज न्यूक्लियोफाइल? इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वी कैन नॉट. दीज आर टू डिफरेंट थिंग्स. यही मैं बस इनफैक्ट पूरा जो मैं भी लास्ट 15 मिनट में आपको बता रहा हूँ उसके अंदर पूरा एक ही थीम है कॉमन, कि एक्चुअली सेम ही स्पीशीज बेस है और सेम ही स्पीशीज न्यूक्लियोफाइल भी है. लेकिन कब वो बेस कहलाएगा और कब वो न्यूक्लियोफाइल कहलाएगा वो डिपेंड करेगा कि वो क्या रोल प्ले कर रहा है.
अगर वो प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर रहा है यानी कि एच प्लस निकाल रहा है कहीं से, तो इट वुड बी इन दैट केस विल बी कॉल्ड एज बेस. अगर वो प्रोटॉन नहीं निकाल रहा और किसी दूसरे एटम पे अटैक कर रहा है, फॉर एग्जांपल कार्बन, तो इट वुड बी कॉल्ड एज न्यूक्लियोफाइल. ठीक है, तो सेम थिंग कैन बी कॉल्ड एज बेस, सेम थिंग कैन बी कॉल्ड एज न्यूक्लियोफाइल, डिपेंडिंग अपॉन कि क्या रोल वो प्ले कर रहा है. और जो रोल प्ले कर रहा है उसके अंदर फिर हम उसका जो एट्रीब्यूट देखना है कि यार ये अच्छा बेस है कि खराब बेस है, अच्छा न्यूक्लियोफाइल है कि खराब न्यूक्लियोफाइल है, वो हम अलग अलग तरीके से नोटिस करते हैं. अगर हमें कैलकुलेट करना हो, तो अगर मुझे 2-3-4 बेसिस को कंपेयर करना है कि कौन अच्छा बेस है उन सब में से, तो मैं उनके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के हिसाब से कहूंगा कि भाई मैंने इनकी एक कॉमन एसिड सबकी रिएक्शन कराई तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या निकल के आ रहा है, विच विल बी एक्चुअली नथिंग बट रिलेटेड टू पीकेवी. केवी जिसका ज्यादा होगा, हायर द केवी फॉर दिस बेस हायर वुड बी दी. हाँ, तो एक्चुअली केवी आप निकाल नहीं पाते क्योंकि यहां पर ये प्रोटॉन एक्सट्रैक्शन के हिसाब से हो रहा है, तो आपके केवी के जो फंडे हैं वो रिलेटेड होंगे एसिड और OH- से, क्योंकि वो अरिनियस के हिसाब से डिफाइंड है. तो इसलिए आप यहाँ पर केवी से कंपेयर करने की बजाय आप इसके KA से कंपेयर करते हो. अच्छा, सिंपल नहीं सम, बेसिकली केबी कौन, केबी आप कब वहां निकालते हो ना, OH- के हिसाब से निकालते हो, बट ठीक है. अच्छा, लेट्स अज्यूम यही है. ठीक है, क्योंकि इसका भी कैलकुलेट तो हम करके रिवर्स तरीके से निकाल लेते हैं, तो केबी है. ठीक है, तो जिसका केबी ज्यादा होगा वो स्ट्रॉन्ग बेस होएगा, एज सिंपल एज दैट. और पीकेबी में ऑब्वियसली वैल्यू कम हो जाती है लॉ माइनस लॉ के हिसाब से, तो जिसका पीकेबी कम होगा वो स्ट्रॉन्ग बेस होएगा. राइट, यही हमने इक्विलिब्रियम में भी पढ़ा है, वही चीज मैं यहां पे बता रहा हूं. बस मैं बोल रहा हूं कि बेस की स्ट्रेंथ आप कैसे नापोगे मैथमेटिकली, थ्रू केकेबी, थ्रू देयर केबी वैल्यूज और द के वैल्यूज ऑफ देयर कॉन्जुगेट एसिड. जिसमें रिवर्स फंडा लगाओगे, जितना वीक एसिड होगा उतना स्ट्रॉन्ग बेस होगा. ठीक है, तो जैसे अगर मान लो मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं, HF, HCl, HBr एंड HI, इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है? HI, है ना? तो इनका कॉन्जुगेट बेसिस कौन हो गए? तो ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है, तो इनमें से सबसे वीकेस्ट बेस कौन होगा? ये वाला, ये सबसे वीकेस्ट एसिड है इन चारों में से, तो दिस वुड बी दी स्ट्रॉन्गेस्ट बेस. ठीक है, अब यूजुअली बेस और न्यूक्लियोफाइल पैरेलल चलते हैं, तो नॉर्मल अगर हम इन जनरल देखें, अगर कोई ऐसे फैक्टर नहीं आ गए जिसकी वजह से ये बदल जाए रूल, तो ऑफन ऑर्डर ऑफ न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या होगा? यही वाला. और बेसिसिटी भी क्या होगा? यही वाला. बट देयर वुड बी सर्टेन कंडीशन जहां पर ये ऑर्डर चेंज हो जाएगा. ठीक है, क्लियर, समझ में आ गया? गुड. नाउ अगर सिंपल टर्म्स में देखें, और ये वाला न्यूक्लियोफाइल वाला भी समझ में आ गया कि स्पीड के हिसाब से, तो अब अच्छा ये वाला नहीं समझ में. तो बेसिकली बताता, न्यूक्लियोफिलिसिटी में हम कैसे ऑब्जर्व करते हैं, क्योंकि यहां पर हम लोग प्योर फॉर्म में टेंडेंसी देख रहे हैं कि यार कितना जाके, कितना ज्यादा टेंडेंसी इसकी जाके अटैक करने, क्योंकि अगर ज्यादा टेंडेंसी अटैक करेंगे तो बाकी सब कुछ हो जाएगा. क्योंकि मेन प्रॉब्लम इसमें आती है कि एच हाइड्रोजन उठाना आसान है इरिस्पेक्टिव ऑफ साइज एंड ब्ला ब्ला स्टफ, लेकिन यहां पर मेन है कि यार जिस भी एटम पर न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है वो उसकी पॉसिबिलिटी में बहुत सारे प्रॉब्लम है. तो अगर ये स्पीड ज्यादा होएगी तो बाय डिफॉल्ट प्रोडक्ट ज्यादा बन जाएगा. तो यू डोंट रियली हैव टू गेट इनटू कि कितना बन रहा है, क्या बन रहा है, तो यू मेजर इट काइनेटिकली दैट व्हाट इज द स्पीड ऑफ दिस रिएक्शन. तो दैट इज वाई इट सेड कि न्यूक्लियोफिलिसिटी इज अ काइनेटिक फिनोमेना, वेयर एज बेसिसिटी इज अ थर्मोडायनेमिक फिनोमेना. इक्विलिब्रियम को थर्मोडायनेमिक्स के परव्यू में आता है इक्विलिब्रियम एक्चुअली. ठीक है, तो इट्स अ काइनेटिक फिनोमेना, इट्स अ थर्मोडायनेमिक फिनोमेना. इन सिंपल वर्ड्स अगर मुझे ये चेक करना है कि कौन अच्छा बेस है कौन अच्छा बेस नहीं है, तो मैं देखूंगा कि कौन सा बेस रिएक्ट प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करके अपना एसिड ज्यादा बनाता है, मतलब क्वांटिटी ज्यादा. नहीं, फास्ट फ्लो से मेरे को मतलब नहीं है, ये भी तो फास्ट हो सकता है ना बैकवर्ड, ये भी फास्ट चल रहा है, ये भी फास्ट चल रहा है, उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ा. बात यह कि ये ज्यादा फास्ट है कि कम, रिलेटिव डिफरेंस वाला फंडा आ गया ना. यहां पर क्या हम बैकवर्ड का देख ही नहीं रहे हैं, यहां पर हम सिर्फ यहां पर देख रहे हैं दोनों के बाद नेट क्या हो रहा है. तो इन बेस आई एम नॉट एट ऑल कंसर्न्ड अबाउट वेदर इट्स हैपनिंग फास्ट और इट्स हैपनिंग स्लो, बट आई एम कंसर्न्ड अबाउट दैट हाउ मच कॉन्जुगेट एसिड इज बीइंग फॉर्म्ड, दैट्स ऑल. जिसका ज्यादा होगा यानी कि जितना इक्विलिब्रियम इसका इस तरफ जाएगा या हायर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा इस रिएक्शन का, उतना वो बेस अच्छा है. ठीक है, या फिर एक सिंपल टर्म्स में जितना उसका कॉन्जुगेट एसिड वीक होगा उतना उसके एच प्लस देने के चांसेस कम होंगे, जितना एच प्लस देने के चांसेस कम होंगे उतना वो इस रिएक्शन की वापस आने की टेंडेंसी कम होगी, एंड आप वहां से पता लगा लोगे कि अच्छा ये अच्छा बेस है.
न्यूक्लियोफिलिसिटी में आपको सिंपल चीज देखनी है, क्योंकि विच इज कि ये कितनी जल्दी जाके यहाँ अटैक कर सकता है, दैट्स ऑल. क्योंकि बाकी सारे फैक्टर आपके यहाँ पे, जैसे अगर मान लो मैंने बल्कीनेस वाली बात की थी कि अगर बल्की हो जाएगा, अगर ये सेम स्पीशीज है दोनों, यहाँ बड़ा है, यहाँ पे ये भी बड़ा है, जो मैंने एमीन वाले केस में बता रहा था, एनिलिन वाले केस में बता रहा था, तो उस केस में क्या हुआ, इसको प्रॉब्लम हो गई ना कि अब जल्दी जाके अटैक नहीं कर पा रहा था, एंड बाय डिफॉल्ट क्या हुआ, इट डिडंट रिमेन अ गुड न्यूक्लियोफाइल. तो दिस थिंग वुड हैपन हियर. अब इसी चीज को अगर मैं इस केस में समझाऊं, ये बता दूं, देखो सॉल्वेंट दो तरह के हैं, पोलर और नॉन पोलर. पोलर नॉन पोलर पता ही हमें क्या होता है ना, कि नेट डाइपोल मोमेंट जीरो है कि नॉन जीरो है. प्रोटिक का कॉन्सेप्ट क्या है कि दे हैव हाइड्रोजन अटैच टू नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, विच मीन्स दैट दे हैव द कैपेसिटी टू फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड विद वेयर एवर पॉसिबल. ठीक है, विद ऑब्वियसली विद ईच अदर तो है ही चल ही रहा है, बट लेकिन बाकियों के साथ भी, जैसे H2O, अमोनिया, दीज आर पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट. ठीक है, एक दूसरे होते हैं पोलर अप्रोटिक सॉल्वेंट. जिसमें हाइड्रोजन इज अटैच टू नाइट्रोजन और ऑक्सीजन एंड कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड. ठीक है, वो प्रोटोन से प्रोटिक कॉन्सेप्ट आ गया. वेयर एज हेयर हाइड्रोजन इज नॉट अटैच टू दैट स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट लाइक नाइट्रोजन और ऑक्सीजन एंड देयर बाय कैन नॉट फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड. सो इसमें प्रॉब्लम क्या होती है, जैसे मैं एग्जाम्पल देकर बताता हूँ. लेट्स अज्यूम दिस इज अ पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट एंड फॉर एग्जाम्पल एसीटोन. तो एसीटोन इज अ प्रोटिक सॉल्वेंट क्योंकि यहां पर हाइड्रोजन इज अटैच टू कार्बन नॉट ऑक्सीजन. ठीक है, तो यहां पर कहीं हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बन सकता इसका. दोनों लिक्विड है और दोनों एज अ सॉल्वेंट यूज होते हैं, दोनों पोलर भी हैं, बट दिस इज अ प्रोटिक, दिस इज अप्रोटिक. प्रॉब्लम क्या आती है पोलर प्रोटिक और अप्रोटिक में, बिकॉज प्रोटिक में यू वुड हैव एंड्स विच इज वन इज नेगेटिव एंड वन इज पॉजिटिव. This negative end would be stabilizing cations. This positive end would be stabilizing anions. Whereas in this case, यहाँ पर भी यही होगा. ये negative positive, लेकिन ये CH3 plus इसको दे रहा है. तो positive charge यहाँ पर फैला हुआ है, diffused है. और जिस center पे सबसे ज़्यादा है, वो center blocked है. तो क्या होगा? ये anions को कम stable कर पाएगा. जबकि cations को रिलेटिवली आसानी से स्टेबल कर लेगा. ठीक है, तो सिंपल कॉन्सेप्ट जो आपको याद रखना है वो ये कि पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट्स कैन नॉट और डज नॉट सॉल्वेट एनाइंस मच. ठीक है, यानी कि अब क्या हो रहा है कि मैंने एक पोलर सॉल्वेंट में अगर मान लो मैं एक ए प्लस बी माइनस NaCl टाइप का कंपाउंड डालूंगा, तो दोनों में Na प्लस अलग हो जाएगा और Cl माइनस अलग हो जाएगा. बिल्कुल ट्रू है. ठीक है, पोलर प्रोटिक में क्या होगा, Na प्लस को भी बढ़िया से वाटर के मॉलिक्यूल ने अच्छे से वेलकम किया हुआ है पूरा सराउंडिंग अराउंडिंग, और Cl माइनस को भी किया हुआ है. बट यहाँ पर क्या होगा, Na प्लस तो हो जाएगा लेकिन Cl माइनस नहीं होगा. जिससे फर्क क्या पड़ा, फर्क ये पड़ेगा अब जो मैं बताता हूँ आपको. फॉर एग्जाम्पल Cl माइनस एक बेस है और एक न्यूक्लियोफाइल भी हो सकता है. मैं एक रिएक्शन में से यूज करना चाहता हूँ. ठीक है, अगर मैंने उस रिएक्शन में सॉल्वेंट लिया हुआ है वाटर, तो Cl माइनस आपका वॉटर से सराउंडेड है, सॉल्वेटेड है ना ये Cl माइनस एक्वस, और यहां पे Cl माइनस इससे सराउंडेड है बट बहुत कम, क्योंकि ये अट्रैक्शन जो हो रहा है इससे, मतलब मैं एक एग्जांपल बना के दिखा देता हूं यहां पे. तो ये बहुत, एक तो अट्रैक्शन ही वीक है और ऑब्वियसली बहुत ज्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी नहीं है जो उसको सराउंड कर रहे हैं. तो अगर मैं बोलूं कि इन दोनों Cl- को, कि तुम्हारे पास में एक पोजीशन है जहां पे जाके तुम अटैक कर सकते हो, गो एन अटैक, तो ये कहेगा अच्छा जा रहा हूं, एकदम दोनों एक साइड दोनों होंगे, बट ये एकदम निकल नहीं पाएगा और ये इजिली जाके वहां पर अटैक कर पाएगा, विच मीन्स दिस Cl- इज रेडिली अवेलेबल टू अटैक. तो दिस Cl- इज बेटर न्यूक्लियोफाइल देन दिस Cl-. तो दिस इज हाउ न्यूक्लियोफिलिसिटी
which is tendency to go and attack and provide a lone pair of electrons, changes with nature of solvent. ठीक है, अब ये मैंने एक ही का बताया है. अब मान लो मैं कंपेयर कर रहा हूं फॉर एग्जाम्पल विद F माइनस सी एल माइनस बी आर माइनस एंड I माइनस. अब इनमें से सबसे अच्छा बेस कौन सा है? F माइनस है ना. तो बेसिसिटी यहां पे या बेसिक स्ट्रेंथ की अगर मैं बात करूं तो इट इज डिक्रीजिंग डाउन द ग्रुप. राइट ना, अगर मैं न्यूक्लियोफाइलिसिटी की बात करूं तो यूजली क्या होता है कि जितना स्ट्रांग आपका बेस है उतना ही स्ट्रांग आपका न्यूक्लियोफाइल है. बट अगर ये पोलर प्रोटिक में हो रहा है और मैं देख रहा हूं न्यूक्लियोफिलिसिटी चेक कर रहा हूं या न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ बोल दो, ठीक है, एक सेम चीज है दोनों. तो इन दैट केस क्या होगा? एफ माइनस क्योंकि छोटा है, चार्ज सब पे बराबर है, चार्ज डेंसिटी इसकी ज्यादा है साइज छोटा होने की वजह से, तो इसका सॉल्वेशन ज्यादा होगा तो ये कम रेट, ये कम अवेलेबल होगा. जबकि आई माइनस क्योंकि साइज बड़ा है, चार्ज डेंसिटी कम है, तो इट वुड बी लेस सॉल्वेटेड एंड देयर बाय मोर अवेलेबल, विच मीन्स इट विल बी इंक्रीजिंग डाउन द ग्रुप. सो दिस इज अ केस वेयर इट्स नॉट पैरेलल. कोई क्वेश्चन है? अच्छा, नॉट रिलेटेड टू, ठीक है. तो ये समझ में आ गया. वेयर एज अगर पोलर अप्रोटिक पे जाऊं तो क्या होगा? अगर मैं सेम चीज पोलर अप्रोटिक सॉल्वेंट पे मेजर करता हूं, सो देन व्हाट वुड हैपन? अच्छा, ओ ठीक है, दो मिनट तो मैं बहुत सिंपल एक एक स्टेप करके देखते हैं. हमें ऑब्जेक्टिव क्या है, हमें क्या चेक करना है कि कौन जल्दी जाके अटैक कर सकता है, यानी कि कौन इजीली अवेलेबल है. ठीक है, अप्रोटिक में क्या होता है कि एनाइंस ज्यादा सॉल्वेट नहीं होते. इसका मतलब वो जो फैक्टर कह रहे थे कि एफ माइनस ज्यादा सॉल्वेटेड है, सी एल माइनस ज्यादा सॉल्वेटेड है, वो है ही नहीं. तो मतलब थोड़ा ये ज्यादा होगा, थोड़ा कम होगा, लेकिन वो सॉल्वेशन है ही बहुत कम, मतलब यानी कि वो सॉल्वेशन इनको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा. तो इसका मतलब जो बाय डिफॉल्ट पावरफुल है वो ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल, बाय डिफॉल्ट तो यही अच्छा है ना इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने में. ठीक है, तो यानी कि न्यूक्लियोफिलिसिटी यहां पर डिक्रीज करेगी. है? कौन सा लॉजिक लगा रही है? तो भाई देखो, अच्छा ऐसे देखते हैं, फॉरगेट अबाउट कि सॉल्वेंट में सब हो रहा है. फॉर एग्जांपल एयर, ठीक है, और लेट्स अस्यूम वैक्यूम, कुछ भी नहीं है आसपास. अब इनमें से सबसे अच्छा न्यूक्लियोफाइल कौन सा है? भाई क्योंकि अच्छा बेस अच्छा न्यूक्लियोफाइल क्यों होता है? क्योंकि दोनों में सेम चीज कॉमन चीज है ना, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने की टेंडेंसी, विच इज बेस्ट इन केस ऑफ एफ माइनस एंड देन इट डिक्रीजेस डाउन. बेस में हम देखते हैं एच प्लस को देने की, और वहां पे देखते हैं नॉर्मली देखते हैं किसको देने की, किसी और एटम को हाइड्रोजन के अलावा. ठीक है, इन टर्म्स ऑफ अगर मैं वैसे कहूं कि ऐसा क्यों हो रहा है, अगर मैं थ्योरेटिकली कहूं तो इट्स ऑन चार्ज डेंसिटी. इसकी चार्ज डेंसिटी बहुत ज्यादा है तो पोटेंशियल इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल इसके अराउंड बहुत ज्यादा होगी. इट वुड हैव अ टेंडेंसी टू डिस्पर्स इट्स चार्ज, जो आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा होगा. अगर एक पॉइंट पे चार्ज डेंसिटी बहुत ज्यादा हो जाती है तो क्या होता है, चार्ज की फैलने की टेंडेंसी होती है, क्योंकि उस पॉइंट पे जहां पे चार्ज डेंसिटी बढ़ेगी तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज कर जाएगी. यहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक नहीं है, इलेक्ट्रोडायनामिक पोटेंशियल एनर्जी है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, चार्ज मूव कर रहा है. बट सिमिलर लॉजिक, वेरी सिमिलर लॉजिक. तो यहां पे चार्ज डेंसिटी ज्यादा होने की वजह से इसकी टेंडेंसी टू डिस्पर्स दैट चार्ज और टेंडेंसी टू डोनेट इट्स लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज हायर देन दिस वन इन जनरल इन वैक्यूम. ठीक है ना, मतलब कोई भी कंडीशन नहीं लगा रहा हूं, सब कुछ सिंपल कर दिया. अब मैं कह रहा हूं कि अब ये अगर H+ को दे रहा है तो ऑब्वियसली इसकी ज्यादा होगी, इसकी कम होगी, इसको कम होगी. अगर किसी और को देना है तो भी ऑब्वियसली यही सेम चीज पैरल करेगी. ठीक है, करेक्ट, ये वाला क्लियर हो गया? ये नहीं, अगर ये क्लियर होगा तो ये बहुत आराम से समझा दूंगा मैं. ये क्लियर है? दिस इज एज सेम एज द सेम स्टफ विच आई वाज टेलिंग कि जो अच्छे बेस होते हैं वो अच्छे न्यूक्लियोफाइल होते हैं. वही तो चीज है. वैक्यूम का मतलब क्या है कि इस लाइक अब कोई कंडीशन इसको अफेक्ट नहीं कर रही, यहां पर कुछ कंडीशन अफेक्ट कर रही है सॉल्वेंट. ठीक है, अब सॉल्वेंट में मैंने कहा कि यार पोलर वाला है, पोलर में फिर दो केस हैं, प्रोटिक अप्रोटिक.
अब अगर पहले प्रोटिक की बात कर लेते हैं, ठीक है, या फिर पहले प्रोटिक की बात करते हैं, ये सिंपल है, ये वाला समझ में आ गया सबको, इसमें कोई डाउट तो नहीं है, ये वाला बता दो। अप्रोटिक में क्या हो रहा है, अप्रोटिक के अंदर आपका क्योंकि सॉल्वेंट पोलर है तो इसने कैटाइन एनायन को सेपरेट तो कर दिया। फॉर एग्जांपल मैंने सी एल माइनस पानी में चाह रहा था, एफ माइनस चाह रहा था, मैंने NaF या NaCl की फॉर्म में डाला या मे बी HFHCl की फॉर्म में डाला, तो आई हैव गॉट कैटाइन एंड एनायन। आई एम मेनली कंसर्न्ड विद एनायन, आई गिव अ डैम टू द कैटाइन थिंग। नाउ अब मेरे को चेक करना है कि इन एनायन में से कौन सा इजिली अवेलेबल है टू गो एन अटैक। तो मैंने देखा कि यार सॉल्वेंट क्योंकि अप्रोटिक है जो एनायंस को सॉल्वेट ही नहीं करता या बहुत कम करता है, तो अवेलेबिलिटी की तो बात ही खत्म हो गई ना। इसमें से क्राउड ही नहीं है ना इनके आसपास, बहुत कम है, जो अट्रैक्शन है वो फीबल अट्रैक्शन है, बहुत ही माइनर से अट्रैक्शन हो रहे हैं। तो किसी को भी निकल के भागना है तो कोई कोई ऐसा नहीं कोई इसको ज्यादा रोक रहा है इसको कम रोक रहा है, क्योंकि वो अट्रैक्शन ही बहुत कम है तो रोकने का टेन केस ही खत्म हो गया। तो अवेलेबिलिटी ऑफ आयन एनायन टू गो एन अटैक is not getting affected by solvation because solvation का extent is zero, मतलब almost close to zero है, क्योंकि aprotic solvent anions को ज़्यादा solvate ही नहीं कर पाता। molar mass से कोई प्यार है special? नहीं, मैंने तो कभी नहीं बोला molar mass को लेके, पहली बार terms हुआ molar mass। ठीक है, तो ये clear हो गया कि यहाँ पे सॉल्वेशन कम है तो यहाँ पे अवेलेबिलिटी का प्रॉब्लम खत्म हो गया। अब यानी कि नेचुरल टेंडेंसी होगी कि जो ज्यादा स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी रखता है इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करने की, ऑब्वियसली वो ज्यादा अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, जो कम रखता है वो कम होगी। तो इन इन सिंपल टर्म्स की अप्रोटिक सॉल्वेंट में क्या हो रहा है, न्यूक्लियोफिलिसिटी पैरेलल्स बेसिसिटी, वेयर एज इन प्रोटिक सॉल्वेंट इट्स गेटिंग रिवर्स्ड। ठीक है, तो ये चीज बस थोड़ा आपको समझनी होगी। बाकी इसमें जैसे अब नॉन पोलर में तो ऑब्वियसली प्रॉब्लम होगी क्योंकि एनायन वगैरह का क्रिएट होना ही मुश्किल हो जाता है, तो एनायन क्रिएट होने की टेंडेंसी पे अटैक हो जाएगा। जैसे कि मान लो मैंने कहा नॉन पोलर सॉल्वेंट है या बहुत ही वीकली पोलर सॉल्वेंट है, तो उसमें क्या होगा अगर और मैंने मान लीजिए मैं NaCl NaBr NaI यूज कर रहा हूँ, तो अब क्या होगा सॉल्वेंट क्योंकि बहुत कम पोलर है तो ये कैटाइन एनायन बन ही नहीं रहे आसानी से, बहुत कम बन रहे हैं। ठीक है, अगर बहुत कम बन रहे हैं तो बस ये देखना होगा कौन ज्यादा बन रहा है, क्योंकि बनने के बाद सॉल्वेंट तो पोलर सॉल्वेंट कर ही नहीं रहे, तो जो जल्दी बन रहा होगा वो जाके हो जाएगा। अब जल्दी कौन बनेगा, इसका बॉन्ड इजिली टूट सकता है, बॉन्ड किसका इजिली टूट सकता है, तो उस केस में ये बन जाएगा। तो वीकली पोलर में भी अगेन यू वुड फाइंड दिस थिंग टू हैपन। ठीक है, कूल, ठीक है, तो दिस इज इट, आई एंड या दैट्स ऑल, थैंक यू।